وبالله التوفيق. الحمد لله الذي علم القرآن وخلق الإنسان وعلمه البيان، والصلاة والسلام الأكملان الأتمان على رسوله وصفيه من خلقه محمد الصادق الأمين القائل: خيركم من تعلم القرآن وعلمه. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. دورة قرآن مجيد رمضان 2023 پارا نمبر 1 سورة الفاتحة ہم مکمل پڑھیں گے آج انشاءاللہ، اور سورة البقرہ کی آیت نمبر 1 سے لے کر آیت نمبر 141 تک ہم اللہ کی توفیق سے پڑھنے جا رہے ہیں. جی، تو سورة الفاتحہ، جیسا کہ ہم نے کہا تھا کہ جو بھی سورت شروع کریں گے اس سورت کا تعارف پڑھا کریں گے، تو جو سورة الفاتحہ ہے یہ مکی سورت ہے، اور مکہ مکرمہ میں بھی بالکل ان صورتوں میں سے جو مکی دور کی ابتدا میں نازل ہوئی، جن کی یہ جو صورت ہے اس کی آیات کی تعداد 7 ہے، اور الفاتحہ کے معنی ہیں کھولنے والی. الفاتحہ کیا مطلب ہے جی؟ یہ مطلب اس کی جو لغوی معنی ہے نا، اس کے لغت کے اندر، ڈکشنری کے اندر اس کے لغوی معنی ہے کھولنے والی. تو اسے ہم قرآن مجید کا مقدمہ بھی کہہ سکتے ہیں. کل ہم نے مقدمہ لفظ کے بارے میں پڑھا تھا نا، تو سورة الفاتحہ کو ہم مقدمہ بھی کہہ سکتے ہیں. بعض مفسرین کے نزدیک یہ اتنی جامع ترین سورت ہے نا کہ پورے قرآن کے مضامین اس سورت میں جمع کر دیے گئے. یعنی اسی وجہ سے تو اس سورت کو مقدمہ کہا گیا کہ پورے قرآن کے مضامین آپ کو اس سورت میں ملیں گے. ایمانیات، اعمال، اخلاقیات، ہدایت، گزشتہ اقوام کا ذکر، پورے قرآن مجید میں اوور آل جو مضامین ہیں وہ آپ کو سورۃ الفاتحہ میں ملیں گے. توحید بھی ہے، توحید کی اقسام بھی ہیں. توحید کی 3 قسمیں ہیں نا، توحید ربوبیت، توحید الوہیت اور توحید اسماء و صفات. تو یہ 3 قسمیں یہاں پر موجود ہیں سورۃ الفاتحہ میں. آخرت کا تذکرہ ہے، ہدایت کی دعا ہے، اللہ کے انعام یافتہ بندوں کا ذکر ہے، جبکہ ان کے مد مقابل جن پر اللہ کا غضب ہوا ان کا ذکر ہے، جو گمراہ ہوئے ان کا تذکرہ ہے. تو اس سورت کے اندر تمام موضوعات کو جمع کر دیا گیا. سورت کے ناموں میں سے مختلف نام ہیں، جیسے فاتحۃ الکتاب، ام القرآن، ام الکتاب، السبع المثانی، القرآن العظیم، سورۃ الحمد. اللہ، اور آپ کو پتہ ہی جو سورۃ الفاتحہ کے نام ہے نا، یہ بھی مطلب ہر نام کے اندر، جیسے کل ہم نے قرآن مجید کے نام پڑھے تھے تو آپ کو بتایا گیا تھا کہ قرآن کا ہر نام قرآن کی کسی نہ کسی صفت پر دلالت کرتے ہیں، تو سورۃ الفاتحہ کا بھی ہر نام یا ہر یہ صفاتی نام سورۃ الفاتحہ کی کسی صفت پر دلالت کرتے ہیں. فاتحۃ الکتاب مطلب اس کتاب کو کھولنے والی، ام القرآن یہ قرآن کی اصل ہے کیونکہ قرآن کے تمام موضوعات اس سورت میں جمع ہیں. ام الکتاب، السبع المثانی، مثانی کہتے ہیں دہرائی جانے والی، تو السبع 7 آیات ہیں، المثانی جو دہرائی جا رہی ہے. القرآن العظیم، قرآن عظیم، اس کو قرآن عظیم اسی لیے کہا گیا کہ پورے قرآن مجید کے موضوعات سورۃ الفاتحہ میں ملتے ہیں. سورۃ الحمد کیونکہ اس کی ابتدا سورۃ الحمد سے ہوئی، اور اس کو سورۃ الشفا بھی کہا گیا کیونکہ صحابہ کرام اس کو بیماریوں پر پڑھا کرتے تھے، اس سورۃ سے دم کیا کرتے تھے. یہ سورۃ الرقیہ دم کی سورۃ بھی ہے اور سورۃ الشفا بھی ہے. اللہ اکبر، اس کی فضیلت سنیے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک مرتبہ اپنے صحابی سے فرمایا، حضرت عبی بن کعب تھے، کہ الا اعلمک اعظم سورۃ فی القرآن،
क्या मैं आपको कुरान की सबसे अजीम सूरत ना सिखाऊं कबला ना खुरुज मिन अल मस्जिद, इससे पहले कि मैं मस्जिद से निकलूं। फज़हब नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम लियखरुज मिन अल मस्जिद। अब जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मस्जिद से निकलने लगे तो सहाबी कहते हैं फज़क्करतुहु, तो मैंने याद करवाया कि वो जो आपने मुझे सबसे अजीम सूरत सिखानी थी। काला, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन। ये जो है ना अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, ये सूरत ही सबउल मसानी, ये सात दोहराई जाने वाली आयात है। वल कुरानुल अजीम, और ये कुरान अजीम है अल्लज़ी उतीतुहु, जो कि मुझे दिया गया है। दूसरी हदीस से ही मुस्लिम की, हजरत अब्दुल रबी अब्बास कहते हैं कि एक मर्तबा हजरत जिब्रील अमीन नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास तशरीफ फरमाते कि आसमान से एक जोरदार आवाज को सुना। जब आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपना सर आसमान की तरफ उठाया, फकाला, तो जिब्रील अमीन ने बताया कि हादा बाबू मिनस समाई फुतिहल यौम, आज ये जो आसमान का दरवाजा खोला गया है ना, लम युफ्तह कत्तो इल्ला यौम, आज से पहले ये कभी भी नहीं खोला गया। फनजला मिनहु मलकुन, अब एक फरिश्ता उससे उतरा है। फकाला, और कहने लगे हादा मलकुन नजर लम यंजिल कत्तो इल्ला यौम, आज के दिन से पहले ये जो फरिश्ता उतरा ना, कभी जमीन की तरफ नहीं उतरा, बस आज के दिन ये दरवाजा भी पहली मर्तबा खुला और ये फरिश्ता भी पहली मर्तबा जमीन की तरफ उतरा। फसल्लमा, फिर उसने सलाम किया उस फरिश्ते ने। वकाला, और कहा अबशिर बि नूरैनि उतीताहुमा, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपको दो नूरों की खुशखबरी हो जो आपको दिए गए हैं। लम युक्तहुमा नबीयुन क़ब्लका, आपसे पहले किसी नबी को ये दो नूर नहीं दिए गए। अच्छा, वो दो नूर कौन से हैं जी? फातिहतुल किताब व खवातीम सूरतुल बकरा, सूरतुल फातिहा और सूरतुल बकरा की आखिरी दो आयत, आमना रसूल से लेकर आखिर तक। लन तकरा अब हर्फ मिनहुमा, आप इन दोनों मुकामात का कोई एक हर्फ भी नहीं पढ़ेंगे। इल्ला उतीता हु, मगर वो आपको दे दिया जाएगा, मतलब अल्लाह की तरफ से आपको अता कर दिया जाएगा। अल्लाह अकबर, देखिए ना कितनी अजीम इस सूरत की फजीलत है। तो सूरतुल फातिहा, इसको कुल दो मौजूआत के अंदर तकसीम किया गया है, अल्लाह की तारीफ और हिदायत की दुआ, इसमें अल्लाह की सिफात भी है, सिरात मुस्तकीम की दुआ भी है, गुज़िश्ता अक़वाम का जिक्र भी है, यहूद और नसारा का जिक्र भी है, ये सारी चीजें हैं। तो चलिए जी, हम सूरतुल फातिहा की इब्तिदा करते हैं, फातिहतुल किताब की इब्तिदा करते हैं। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन, अल्हम्दु तमाम तारीफें लिल्लाही अल्लाह के लिए है, रब्बिल आलमीन जो तमाम जहानों का रब है, तमाम तारीफें अल्लाह के लिए है जो कि तमाम जहानों का रब है, वो रब्बुल आलमीन है। तफसीर की तरफ आते हैं, पहले तर्जमा सुनिए। अर रहमान रहीम, वो रहमान बहुत मेहरबान और बहुत रहम करने वाला है। मालिक यौमिद्दीन, मालिक यौमिद्दीन बदले के दिन का मालिक है। यहां कयामत के नामों में से एक नाम जिक्र हुआ और वो क्या है जी? यौमुद्दीन, यानी यौमुल कयामा। तो यौमुल कयामा को यौमुद्दीन क्यों कहा गया? बदले का दिन, क्योंकि इस दिन इंसानों को उनके अमाल का बदला मिलना है। तो वो अल्लाह बदले के दिन का मालिक है। इय्याका नअबुदु, तेरी ही नअबुदु, हम इबादत करते हैं। वइय्याका, और तुझ ही से नस्तईनु, हम मदद चाहते हैं। ए अल्लाह, हम तेरी ही इबादत करते हैं और अल्लाह हम तुझ ही से मदद चाहते हैं। अल्लाह अकबर। देखिए, सूरतुल फातिहा इतनी जामे तरीन सूरत क्यों है? नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इसको नमाज की हर रकत में पढ़ा करते हैं, और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि ला सलाता इल्ला बि फातिहतिल किताब, सूरतुल फातिहा को पढ़े बगैर कोई नमाज नहीं होती। क्या वजह है? मतलब इतनी जामे, देखिए आपकी फर्ज नमाज है, नफली नमाज है, नमाज जनाजा है, सूरज ग्रहण, चांद ग्रहण की नमाज, सलातुल खुसूफ, कसूफ, सलातुल खौफ,
सलात तरावीह, तहज्जुद, कोई नमाज है आपकी उसके अंदर सूरतुल फातिहा लाजमी। अल्लाह बोले उसके अंदर सूरतुल फातिहा लाजमी। क्यों? क्योंकि इस सूरत के अंदर पूरे कुरान के मजामीन है। देखिए तौहीद की हमने कहा तीन किस्में हैं, वो तीनों इस सूरत में मौजूद हैं। जो लफ्ज अल्लाह है, लफ्ज अल्लाह का मतलब होता है माबूद, जिसकी इबादत की जाए। तो अल्हम्दुलिल्लाह तमाम तारीफें अल्लाह के लिए हैं, मतलब माबूद हकीकी के लिए। तो पता चला सिर्फ तारीफें मतलब हर तरह की इबादत एक अल्लाह का मुल्हाकमीन के लिए, तौहीद उलूहियत इबादत अल्लाह के लिए है। रब्बिल आलमीन से तौहीद रुबूबियत, तमाम जहानों का रब है। और रहमान रहीम से तौहीद अस्मा व सिफात, अल्लाह रब्बुल इज्जत की सिफात है। मालिक यौमिद्दीन से अकीदा आखिरत पता चल गया कि बदले के दिन का मालिक है। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, नअबुदु में फिर तौहीद उलूहियत आई, ए अल्लाह हम तेरी ही इबादत करते हैं और तुझ ही से मदद चाहते हैं। अल्लाह देखे ना क्या वजह है कि सहाबा किराम, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अगर किसी सहाबी के जूते का तस्मा भी उसको चाहिए होता ना तो वो अल्लाह से दुआ किया करता। अल्लाह से दुआ मांगो, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया अल्लाह से दुआ मांगो, हत्ता कि तुम्हें अगर अपने जूते का तस्मा भी चाहिए तो अल्लाह से मांगो। अल्लाह के पास कौन सी कमी है? बाज़ औक़ात हम ये कहते हैं कि ये तो मामूली सी चीज है, इसके लिए हम अल्लाह से दुआ मांगे। हाँ, हर मामले में अल्लाह से दुआ मांगी जाएगी। बोले हर मामले में अल्लाह से दुआ मांगी जाएगी। और आपको पता है ना सूरतुल फातिहा की एक और जो बड़ी ही प्यारी फजीलत है वो ये कि हर आयत का जवाब अल्लाह रब्बुल इज्जत देते हैं। सही मुस्लिम की हदीस के मुताबिक जब बंदा कहते हैं ना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन तो अल्लाह फरमाते हैं हमीदनी अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी हम्द की। बंदा कहते हैं अर्रहमान अर्रहीम, अल्लाह रब्बुल इज्जत फरमाता है अस्ना अलैया अब्दी, मेरे बंदे ने मेरी सना की। बंदा कहते हैं मालिक यौमिद्दीन, अल्लाह कहता है मज्जदनी अब्दी, देखो मेरे बंदे ने मेरी बुजुर्गी बयान की, उसने कहा कि बदले के दिन का मैं मालिक हूं। इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो तेरी हम इबादत करते हैं और तुझी से मदद चाहते हैं। तो अल्लाह फरमाता है ये मेरे और मेरे बंदे के दरमियान है। वली अब्दी मा सअल, और अपने बंदे को वो दूंगा जिसका वो सवाल करेगा। तो देखिए ना जरा बंदा फिर किसका सवाल करता है जी? बंदा सवाल करता है अल्लाह इहदिनस सिरातल मुस्तकीम, ए अल्लाह सिरात मुस्तकीम की हिदायत दे दे। तो देखिए दुनिया में जो सबसे कीमती चीज है ना वो सिरात मुस्तकीम है। बोले दुनिया की सबसे कीमती चीज क्या है? सिरात मुस्तकीम। तो आप अल्लाह से सिरात मुस्तकीम की हिदायत मांग रहे होते हैं। अच्छा, फिर वो जो रास्ता है सिरात मुस्तकीम जिसकी आप हिदायत मांग रहे हैं, और आपको पता है हिदायत की दो किस्में हैं, एक है रास्ता दिखाना और दूसरा है मंजिल मकसूद तक पहुंचाना। तो जब आप अल्लाह से दुआ मांगते हैं ना तो गोया के आप अल्लाह से कहते हैं अल्लाह हमें रास्ता दिखा भी और अल्लाह हमें रास्ते पर चला भी, ए अल्लाह हमें रास्ता दिखा भी और अल्लाह हमें रास्ते पर चला भी, दोनों चीजों का आप सवाल अल्लाह से कर रहे होते हैं। तो अल्लाह हमें सिरात मुस्तकीम की हिदायत दे, सिरात अल्लज़ीन अनअमत अलैहिम, सिरात और रास्ता अल्लज़ीन, उन लोगों का जिन पर अनअमता तूने इनाम किया, अलैहिम उन पर, ए अल्लाह उन लोगों का रास्ता जिन पर तूने इनाम किया। तो अल्लाह उन लोगों के रास्ते की हिदायत दे जिन पर तूने इनाम किया, गैर मग़दूब अलैहिम, ना उन लोगों का रास्ता जिन पर गजब किया गया, वलद्दालीन, और ना उनका रास्ता जो गुमराह हुए, ए अल्लाह जिन पर गजब हुआ या जो गुमराह हुए उनका रास्ता नहीं बल्कि उनका रास्ता दिखा जिन पर तेरा इनाम हुआ। तो अब यह सवाल पैदा होता है अल्लाह का इनाम किन पर हुआ? दूसरी जगह आयत करीमा आई और उसने बताया चार तरह के लोगों पर अल्लाह का इनाम हुआ, अनअमल्लाहु अलैहिम मिनन नबीयीना वस्सिद्दीकीना वश्शुहदाई वस्सालिहीन, अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन, ये चार तरह के लोग हैं जिन पर अल्लाह का इनाम हुआ।
तो असल में हम इन चार तरह के लोगों के रास्ते पर चलने की अल्लाह से दुआ मांग रहे होते हैं, अंबिया, सिद्दीकीन, शुहदा, सालिहीन। और अल्लाह दो तरह के लोगों के रास्ते से बचाना, एक वो जिन पर तेरा गजब हुआ और दूसरे वो जो गुमराह हुए। अब देखिए ना, जिन पर अल्लाह का गजब हुआ इससे मुराद यहूद है, ग़ज़िबल्लाहु अलैहिम वलअनहुम, अल्लाह उन पर गुस्से हुआ और अल्लाह ने उन पर लानत की, और आगे चलकर सूरतुल बकरा में तफसीली जिक्र आएगा। और वलद दालीन, और न उन लोगों के रास्ते पर चलाना जो गुमराह हुए, तो इससे मुराद नसारा है। अच्छा, आखिर में यहूद जो थे ना, यहूद के पास इल्म था लेकिन वो अमल नहीं करते थे। बोले यहूद के पास इल्म था लेकिन वो अमल नहीं करते थे। दूसरा ग्रोह आया जी नसारा का। नसारा वो हैं जो अमल करते थे लेकिन उनके पास इल्म नहीं था। तो उम्मते मुहम्मदिया को अल्लाह रब्बुल इज्जत ने दरमियानी उम्मत बनाया, कि मतलब अल्लाह ने इनको इल्म भी अता किया और ये उस पे इल्म पर अमल भी करने वाले हैं। ये है उम्मते मुहम्मदिया का इतिदाल और दरमियानापन, कि अल्लाह ने इनको इल्म भी दिया और ये उस इल्म पर अमल भी करते हैं। इससे पहले जो दो कौमी गुजरी, यहूद और नसारा, यहूद के पास इल्म था अमल नहीं करते थे, नसारा के पास अमल था लेकिन उनके पास इल्म नहीं था। चलिए जी, तो अल्हम्दुलिल्लाह अल्लाह की तौफीक से हमने सूरतुल फातिहा को मुकम्मल किया। तो देखा आपने सूरतुल फातिहा के अंदर किस तरह से अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कितने मजामीन को जमा कर दिया, गोया के जो इस सूरत के बारे में कहा गया ना कि ये सूरत पूरे कुरान मजीद का मुकद्दमा है, तो वो दुरुस्त ही कहा गया, क्योंकि मुकद्दमा होता है जिसके अंदर उस बुक के तमाम मौजूआत जमा होते हैं। तो सूरतुल फातिहा में माशाल्लाह कुरान मजीद के तमाम वाकयात, मौजूआत और कुरान में जिन जिन चीजों का तज़किरा है, ईमानियात, आमाल, हिदायत, कयामत, गुज़िश्ता अक़वाम, अल्लाह से मदद तलब करना, ये सारी चीजें सूरतुल फातिहा में माशाल्लाह जमा है। तो चलिए चलते हैं जी सूरतुल बकरा की तरफ। ये मदनी सूरत है। जब हमने कहा मदनी तो क्या मतलब मदनी का, मतलब ये कि हिजरत के बाद नाजिल हुई। इसकी आयात की तादाद 286 है, 286। सूरत का नाम इसकी आयत नंबर 67 की मुनासबत से रखा गया, सूरतुल बकरा, जो आज हम पढ़ेंगे इंशाअल्लाह। सूरत के मौजूआत के अंदर अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मदीना मुनव्वरा की तरफ हिजरत के बाद जो पहली इस्लामी रियासत की बुनियाद रखी थी, तो उस रियासत को चलाने के लिए जरूरत थी कि मुसलमानों के पास कोई कोई वाज़े निजामी जिंदगी हो, उसूलों दवाबित हो, सारी चीजें हो। याद रखिएगा, इस सूरत में जहां मुसलमानों के मदे मुकाबिल दो ग्रोहों का, यानी कुफार और मुनाफिकीन का जिक्र है, वहीं तफसील के साथ बनी इसराइल यानी यहूद और नसारा का जिक्र है। उनकी आदात, अपने अंबिया के बारे में उनका सलूक, नाजिल शुदा अहकाम के साथ उनका क्या रवैया था, ये सब तफसीली जिक्र है। और आज ही बनी इसराइल का तज़किरा इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा। इसके जो शुरू की 20 आयात हैं उनमें तीन ग्रोहों का जिक्र है, मुत्तकीन, काफिरीन और मुनाफिकीन। आयत नंबर 30 से लेकर 39 तक आदम अलैहिस्सलाम का वाकया है। आयत नंबर 40 से बनी इसराइल का तज़किरा शुरू होता है, जो आयत नंबर 40 से लेकर आयत नंबर 124 या 124 तक जारी रहता है, और फिर 124 से 141 तक हजरत इब्राहिम अलैहि सलाम का तज़किरा है। फिर 142 से 152 तक क़िबले का जिक्र है। आयत नंबर 243 से 53 तक जालूत और तालूत का वाकया है। सूरत के दीगर मौजूआत के अंदर इबादात का जिक्र है, लेन देन का, मुआमलात का, अखलाको आदाब के मुतालिक अहकाम है। अच्छा, हम जिस भी सूरत को पढ़ा करेंगे ना, हम उसका एक मरकजी मौजू पढ़ा करेंगे। मतलब सूरतुल बकरा का मरकजी मौजू क्या है, जिसे कहते हैं ना एक बेसिक पॉइंट, जिसके इर्द गिर्द सूरत के बाकी तमाम मौजूआत घूम रहे, एक बुनियादी मौजू। मतलब अगर आप ये कहना चाहें कि ये जो चैप्टर है कुरान मजीद में सूरतुल बकरा, बताइए इस चैप्टर का टॉपिक क्या है, पूरी की पूरी सूरत का मौजू क्या है। ठीक है, इसमें बहुत से मौजूआत के बारे में बात की गई, लेकिन अगर आप एक बुनियादी मौजू बयान करना चाहें तो वो ये है
कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उम्मते मुहम्मदिया को हिदायत की नेमत से नवाजा। इससे पहले अल्लाह की जमीन पर हिदायत की नेमत बनी इसराइल के पास थी, अब की बार अल्लाह ने बनी इसराइल से उस नेमत को लेकर उम्मते मुहम्मदिया के सुपुर्द किया, जिसका जिक्र इस सूरत की आयत नंबर 143 में है। وَكَذَلِكَ جَعَلْنَاكُمْ أُمَّةً وَسَطًا لِتَكُونُوا شُهَدَاءَ عَلَى النَّاسِ وَيَكُونَ الرَّسُولُ عَلَيْكُمْ شَهِيدًا, ताकि तुम लोगों पर गवाह हो जाओ और जो रसूल है वो तुम पर गवाह हो जाए, और हमने इसीलिए तुमको दरमियानी उम्मत, उम्मत वसता, मुअतदिल उम्मत बना दिया। बोले हमने तुम्हें मुअतदिल उम्मत बना दिया। अब आते हैं जी सूरतुल बकरा की, ये तो उसका तारुफ था, अब आते हैं इसकी फजीलत की तरफ। अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, इकरा उस ज़हरावैन, दो फूलों को पढ़ा करो, ये जो दो फ्लावर्स है ना, दो फूल है, इनको पढ़ा करो। अल बकरा व सूरत आली इमरान, सूरतुल बकरा और आली इमरान, इन दोनों को पढ़ा करो, इनकी तिलावत किया करो। क्यों? फइन्नहुमा तातियान यौमल क़ियामा, कयामत के दिन ये दोनों सूरतें आएंगी। का अन्नहुमा गमामतान, गोया कि ये दो बादल हैं। तो हाज जान यान असहाबिहिमा, ये अपने पढ़ने वालों के बारे में क्या करेंगी? बहस करेंगी, अल्लाह से झगड़ेंगी, अल्लाह से बहस मुबासा करेंगी। ए अल्लाह, ये लोग हमें पढ़ा करते थे, ए अल्लाह आज के दिन इन पर रहम फरमाएं की बख्शिश फरमाएं। अल्लाह, फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये तो दो सूरतों की फजीलत बयान की, सूरत अल बकरा और आले इमरान। आखिरी अल्फाज में आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरत अल बकरा को खास किया, फरमाया इक़रा सूरत अल बकरा, सूरत अल बकरा को पढ़ो। फइन्न अख़्ज़हा बरका, क्योंकि ये जो सूरत है ना सूरत अल बकरा, इसका पकड़ना, इस सूरत का पकड़ना ये बरकत है। वतरकहा हसरा, और इसको छोड़ देना ये बड़ी हसरत है। वला तस्ततीउहल बतला, और जो बातिल किस्म के जादूगर लोग होते हैं वो इस सूरत की ताब नहीं रखते, इस सूरत की इस्तेताब नहीं रखते। ये पहली फजीलत हो गई। दूसरी फजीलत, आन अबी हुरैरा रضي الله عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال لا تجعلوا بيوتكم مقابر, तुम अपने घरों को कब्रिस्तान ना बनाओ। इन الشيطان ينفر من البيت الذي تقرأ فيه سورة البقرة, जिस घर के अंदर सूरतुल बकरा पढ़ी जाती है शैतान उसे दूर भागता है। तो घरों के अंदर सूरतुल बकरा पढ़ा करें, इसकी तिलावत लगाया करें, खुद ऊंची आवाज से पढ़ा करें, जिस घर में सूरतुल बकरा पढ़ी जाती है शैतान उसे दूर भागता है। तो देखिए ना, आज दूसरा बंदा ये कहता है कि जी कुछ मसाइल है, परेशानियां हैं, दूसरों की तरफ से हसद है, तो मतलब इस तरह के बेशुमार शकूक व शुभात में हर इंसान मुबतला है, लेकिन इलाज की तरफ कोई नहीं आता, जो हमें आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने बता दिया कि जादूगर सूरतुल बकरा की ताब नहीं रखते, इस्तेताब नहीं रखते, कुछ नहीं कर सकते इस सूरत के आगे। और जिस घर में ये पढ़ी जाती है शयातीन उस घर से दूर भागते हैं। तो याद रखिएगा, अगर कोई ऐसा शर वाला काम करता भी है ना, तो वह शयातीन के जरिए से किया जाता है। आप सूरतुल बकरा पढ़ें, शयातीन उस घर से दूर भागेंगे, ये इलाज है। तीसरी हदीस हजरत अनस की, हजरत अनस फरमाते हैं कि कान रजुल इदा क़रा अल बकरा तवाल इमरान, कि हम में से कोई आदमी जब सूरतुल बकरा और आले इमरान को पढ़ लेता, मतलब इन दोनों सूरतों को समझकर अच्छी तरह पढ़ लेता, जद्दा फीना यानी आदुमा, तो वो हम में बहुत बड़ा समझा जाता, बड़ा अजीम समझा जाता कि माशाल्लाह इस आदमी को सूरतुल बकरा और सूरत आले इमरान आती हैं। عظیماً, हमारे अंदर वो बड़ा अजीम शुमार किया जाता। और एक रिवायत के अंदर अल्फाज है, उद्दफीना ذا شأنین, हमारे दरमियान वो बड़ा शान वाला समझा जाता जो सूरतुल बकरा और आले इमरान को पढ़ लिया करता था। तो चलिए जी, ये तो हमने इस सूरत की फजीलत और तारुफ के बारे में पढ़ा। तो अब हम आते हैं इस सूरत की बकायदा तर्जमे और मुख्तसर तफसीर की तरफ। और याद रखिएगा, तफसीर के वक्त कुछ तो वो तफसीर है मौजूआत के मुताबिक जो आपको
स्लाइड्स में दिखाई दे रही है। कुछ आप वहां से पढ़ा करें और कुछ आप सुनकर अपने पास उसको नोट किया करें, और खासकर जो मुश्किल अल्फाज है उनके मानी को अपने पास लिखते जाए। अगर किसी की इतनी स्पीड है कि वो लफ्ज बलफ तर्जमा लिख सकते हैं तो बहुत अच्छी बात है, नहीं तो कम से कम जो मुश्किल अल्फाज के मानी है, जो आप समझते हैं कि ये आपको नहीं आता था और पहली मरतबा पता चला इस लफ्ज के बारे में, उनके मानी को साथ साथ नोट कीजिए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين ألف لام ميم حروف مقطعات والله أعلم بمرادها। अरब को अपनी अरबी जुबान पर बड़ा घुमंड और गुरूर था। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुछ सूरतों की इब्तिदा में कुछ अल्फाज को नाजिल किया जिन्हें हरूफ मुकत्तआत कहते हैं। मुकत्ता अरबी जुबान में मुकत्ता कहते हैं टुकड़ों को, तो इन्हें हरूफ मुकत्तआत इसलिए कहते हैं जिन्हें टुकड़े करके इन अल्फाज को, इन हरूफ को टुकड़े करके पढ़ा जाता है। मतलब अलीफ को अलग पढ़ा गया, लाम को अलग पढ़ा गया, मीम को अलग पढ़ा गया, इस वजह से इन्हें हरूफ मुकत्तआत कहते हैं कि आप इन्हें अलग अलग करके पढ़ते हैं। और इनसे क्या मुराद है वल्लाहु आलम, अल्लाह के अलावा कोई नहीं जानता। अलबत्ता एक चीज की इस्लाह कर लीजिए कि हमारे मुआशरे के अंदर एक बास पिक्चर्स जिन पर मुख्तलिफ सूरतों के हरूफ मुकत्तआत लिखे जाते हैं और उनको कुछ लोग अपने अपनी शॉप्स के अंदर अपने घरों के अंदर लटकाते हैं और ये समझते हैं कि हरूफ मुकत्तआत लिखे हुए हैं तो इनके लिखे होने से हमारे कारोबार में बरकत पड़ जाएगी, हमारे घरों में बरकत आ जाएगी। तो वल्लाहु आलम, हरूफे मुकत्तआत की फजीलत में कोई ऐसी हदीस साबित नहीं है। ये कुरान मजीद के आम हरूफ की तरह हरूफ है। इनके पढ़ने पर भी एक हर्फ के बदले में 10 नेकियां हैं। इनसे मुराद क्या है वल्लाहु आलम, और इनकी कोई अलग से फजीलत नहीं है। ज़ालिकल किताबु ला रैब फी, ज़ालिकल किताबु ये किताब, ला रईबा कोई शक नहीं है, फी ही इसमें यानी इस किताब में, हुदल लिल मुत्तकीन मुत्तकीन के लिए हिदायत है। अरबी जुबान में जो रईब होता है ना, शक भी अरबी जुबान का लफ्ज है, तो जो रईब है ना ये शक के अदना से दर्जे को कहते हैं। मतलब शक का जो बिल्कुल एक मामूली सा दर्जा होता है ना उसको रईब कहते हैं। तो इस कुरान के अंदर कोई अदना से भी शक की गुंजाइश नहीं है। ये कुरान मजीद की कुव्वत है। किताबों के शुरू में लिखा गया होता है जी आप इस किताब के अंदर अगर कोई गलती देखे तो प्लीज मुसन्निफ को, जो ये पब्लिशर है उनको बता दीजिए। कुरान मजीद की इब्तिदा में क्या लिखा है कि ज़ालिकल किताबु ला रैबा फी, ये वो किताब है जिसमें कोई शक नहीं है। मतलब इस किताब को हिदायत की नीयत से पढ़ना, हुदल लिल मुत्तकीन, इस किताब को इस पर एतराज करने की नीयत से ना पढ़ना, हां हिदायत की नीयत से पढ़ना, अल्लाह तुम्हें हिदायत अता करेगा। और दूसरा जो बड़ा प्यारा नुकता है ना इन आयात में वो ये कि देखिए आपने सूरतुल फातिहा में अल्लाह से क्या सवाल किया, अल्लाह एक दिन और सिरातुल मुस्तकीम, हमें सिरात मुस्तकीम की हिदायत दे दे। तो अल्लाह रब्बुल इज्जत ने सूरतुल बकरा की इब्तिदा में आपको उस हिदायत का, सिरात मुस्तकीम के रास्ते का, हिदायत का सिलेबस अल्लाह ने आपको बता दिया कि ये है वो कुरान मजीद जो मुत्तकीन के लिए हिदायत है। बोले ये है वो कुरान मजीद जो मुत्तकीन के लिए हिदायत है, इस कुरान को पढ़ो, ये है हिदायत मुत्तकीन के लिए। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुत्तकीन की सिफात को बयान किया। बताया गया था सूरतुल बकरा की इब्तिदा में तीन ग्रोहों का जिक्र है, मुत्तकीन का, काफिरों का और मुनाफिकीन का। तो शुरू की जो पांच आयात है इनमें मुत्तकीन का तज़किरा है, फिर अगली दो आयात में कुफार का तज़किरा है, और अगली 15 आयात में मुनाफिकीन का तज़किरा है। मुनाफिकीन का तज़किरा सबसे तफसीली है, क्यों? क्योंकि मुनाफिकीन वो लोग हैं जो जुबानों से कहते हैं कि हम ईमान ले आए, दिल के अंदर ईमान नहीं है, दिल में अहले इस्लाम को नुकसान पहुंचाने का ख्वाहिश है और तमन्ना है और कोशिश है। बड़े खतरनाक लोग। अल्लाह ने 15 आयात में मुत्तकीन के बारे में तफसीलन जिक्र किया। तो मुत्तकीन की सिफात को बयान कर दिया कि यह किताब जिन लोगों के लिए हिदायत है। बाद लोग ये कहते हैं कि जी फिर क्या मतलब कुरान सिर्फ मुत्तकीन के लिए हिदायत है,
बाकी किसी के लिए नहीं है। तो अल्लाह ने दूसरी जगह फरमाया कुरान के बारे में, हुदल लिन्नास, ये तमाम लोगों के लिए हिदायत है। तो जरूरी नहीं मतलब मुत्तकीन, ये अल्लाह का तकवा, अल्लाह का तकवा किस चीज का नाम है? अच्छा उर्दू में जो हम इसका तर्जमा करते हैं ना अल्लाह का डर, ये 100% इस लफ्ज का दुरुस्त तर्जमा नहीं है, क्योंकि आप उर्दू जुबान के अंदर जो डर होते हैं ना, आप इसको बाज औकात नेगेटिव माना में भी यूज करते हैं, किसी चीज का डर, रौब। तकवा जो है ना, बाज उलमा ने इसकी बड़ी प्यारी तारीफ की, तकवा बेसिकली एक नूर का नाम है जो अल्लाह मोमिन बंदे के दिल में पैदा करता है, और मोमिन बंदे और उसके गुनाहों के दरमियान ये नूर आकर हाइल हो जाता है। जब भी गुनाह का इरादा आए, बीच में तकवा आ जाए, तकवा तो इस नूर का नाम है। अगर आप अल्लाह का डर भी इसका तर्जमा करें तो ये ऐसा डर है जो आपके उर्दू के डर की तरह वाला डर नहीं है, बल्कि ये वो डर है जिसमें अल्लाह की मोहब्बत भी शामिल है। हम अल्लाह से डरते हैं क्योंकि उसने हमें पैदा किया, वो हमारा खालिक मालिक राजिक है, हम पर कुदरत रखता है, दुनिया में कोई जर्रा भी उसकी कुदरत से बाहर नहीं है। हम वो खालिक मालिक है, हमारे दिलों में उसकी मोहब्बत है, एक डर है, उससे उम्मीद भी है। ये तकवा की हकीकत है। और आगे चलकर दोबारा तकवा का जिक्र आएगा सूरतुल बकरा में ही इंशाअल्लाह। फिर अल्लाह ने मुत्तकीन की निशानियों को बयान किया, कौन है ये मुत्तकीन? पांच अलामात को बयान किया जी। पहली, अल्लज़ीन युमिनून बिलगैब, वो लोग जो गैब पर ईमान लाते हैं। गैब पर ईमान लाना ये पहली सिफत है, बोले गैब पर ईमान लाना ये पहली सिफत है मुत्तकीन की। गैब मतलब वो ये नहीं कहते कि हमें ये चीज नजर नहीं आ रही तो हम इसको नहीं मानते। मतलब कुछ लोगों ने कब्र के अजाब का इसलिए इनकार कर दिया कि हमें दिखाई नहीं देता। नाउज बिलाई मिन जालिक, जो चीज दिखाई ना दे, हमें तो फरिश्ते भी दिखाई नहीं देते, क्या उनका भी इनकार कर दें? हमें तो जिन्नात भी दिखाई नहीं देते, क्या उनका भी इनकार कर दें? ये सब गैबी उमूर है। कब्र का अजाब है, आखिरत है, कयामत है, नेमत है, जन्नतें हैं, फरिश्ते, ये सब गैबी उमूर से ताल्लुक रखते हैं। इन पर हमने ईमान लाना है, इनके बारे में ये सवाल नहीं करना कि क्यों कैसे, हमने ईमान लाना है जैसे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें बतला दी। नंबर दो, व युकीमून अस्सलाता, नमाज को कायम करते हैं। तो ईमान के बाद दूसरा जिस चीज का तज़किरा, नमाज। वो हमें मा रज़क़नाहुम युन्फिकून, और उसमें से जो हमने उन्हें रिस्क दिया वो खर्च करते हैं। तो पता चला आप अगर अल्लाह के नाम में कुछ देते भी है ना, तो वो अल्लाह के दिए हुए रिस्क में से देते हैं, आपका इसके अंदर कोई बहुत बड़ा कारनामा नहीं है। अल्लाह ने फरमाया जो हमने रिस्क दिया उसमें से खर्च करते हैं। पहले अल्लाह ने यह बताया जो हमने रिस्क दिया, फिर यह बताया वो खर्च करते हैं। तो सब कुछ अल्लाह की अता है। अगर आप अपने माल का 40वां हिस्सा जकात में देते हैं तो वो बाकी 39 हिस्से भी अल्लाह के ही हैं। वल्लज़ीन युमिनून, चौथी सिफ, वो लोग जो ईमान रखते हैं किस चीज पर? बिमा उन्ज़िला इलैका, जो आपकी तरफ उतारा गया, वमा उन्ज़िला मिन क़ब्लिका, और जो आपसे पहले उतारा गया। वबिल आखिरती, और आखिरत पर, हुम यूकिनून, वो यकीन रखते हैं, आखिरत पर वो यकीन रखते हैं। तो ये पांच सिफात, गैब पर ईमान, नमाज को कायम करना, अल्लाह के नाम में खर्च करना, जो आपकी तरफ उतारा, आपसे पहले उतारा, आसमानी किताबों पर ईमान रखते हैं, और आखिरत पर यकीन रखते हैं। अच्छा, उलाइका अला हुदम मिन रब्बिहिम, तो यही वो लोग हैं जो अपने रब की हिदायत पर हैं। वह उलाइका हुमुल मुफ्लिहून, और यही वो लोग हैं जो फला पाने वाले हैं। ये अपने रब की हिदायत पर हैं और यही वो लोग हैं जो फला पाने वाले हैं। तो पता चला जिनके अंदर ये पांच सिफात होंगी, अल्लाह ने उनके हिदायत याफ्ता होने के बारे में बता दिया, और अल्लाह ने बता दिया ये फला पाने वाले हैं। ये थे जी वो शुरू की पांच आयात जिनमें अल्लाह ने मुत्तकीन का तज़किरा किया। अब आते हैं अगली दो आयात, आयत नंबर 6 और 7 सूरतुल बकरा की, जिसमें अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुफार का तज़किरा किया। फरमाया इन्नल्लज़ीना कफरू, बेशक वो लोग जिन्होंने कुफर किया, सवाउन अलैहिम, बराबर है उन पर, अअंदरतहुम, ये कि आप उन्हें डराएं, अम या लम तुंदिरू, आप उन्हें ना डराएं।
आपका डराना ना डराना उनके लिए एक जैसा है, मतलब आप डराएंगे तो उन्हें कुछ फायदा नहीं देगा, तो ये ऐसे ही है जैसे आप उन्हें ना डराएं। ला युमिनून, वो ईमान नहीं लाएंगे, बोले वो ईमान नहीं लाएंगे, बोले वो ईमान नहीं लाएंगे। जिन लोगों ने कुफर किया आप उन्हें डराए ना डराए वो ईमान नहीं लाएंगे। क्यों? खत्म अल्लाहु, अल्लाह ने मोहर लगा दी, आला कुलूबिहिम, उनके दिलों पर, कल्ब उनकी जमा कुलूब, अल्लाह ने उनके दिलों पर मोहर लगा दी, वो आला समाइहिम, और उनकी समातों पर भी अल्लाह ने मोहर लगा दी, वो आला अबसारिहिम गिशावा, और उनकी आंखों पर पर्दा है, अल्लाह ने उनके दिलों पर, उनकी कानों पर मोहर लगा दी और उनकी आंखों पर पर्दा है, वलहुम, और उनके लिए अजाब अजीम, बड़ा अजाब है उनके लिए, उनके लिए अजाब अजीम है, ये जो काफिर है उनके लिए बोले अजाब अजीम है। तो देखिए ना, काफिर मतलब इससे कोई कह सकता है कि इसमें फिर काफिरों का क्या कसूर है? बाज आपको पता है ना, तकदीर का इनकार करने वाले लोग ये कहते हैं कि इसमें काफिरों का क्या कसूर है? काफिरों का ये कसूर है कि अल्लाह ने ये जो उनके दिलों पर मोहर लगाई ना, ये कोई उन पर जुल्म नहीं है, बल्कि ये उनकी हट धर्मी की वजह से उनके दिलों पर मोहर लगा दी। जैसे आप किसी इंसान को देखते हैं जो हद दर्जे का बिगड़ चुका होता है, तो आप कहते हैं जी ये इंसान नहीं सुधरेगा, बोले आप क्या कहते हैं, ये इंसान नहीं सुधरेगा। तो देखिए ये तो मेरा और आपका अंदाजा होता है, गलत भी हो सकता है, सही भी हो सकता है, लेकिन आप अल्लाह कमुल हाकिमीन की कुदरत कामिला और उसके इल्मे कामिल के बारे में क्या कहेंगे? कि गोया ये अल्लाह उन काफिरों के बारे में कह रहा है कि ये काफिर जो ना, इनके दिलों पर अल्लाह ने मोहर लगा दी है, उनकी समातों पर और इन आंखों पर पर्दा आ चुका है, मतलब उनके दिल थे, समातें थी, आंखें थी, लेकिन हट धर्मी की वजह से हक बात के मुकाबले में गोया कि उनके दिलों पर पर्दा आ चुका है, अल्लाह ने मोहर लगा दी है उनके दिलों पर और समातों पर और उनकी आंखों पर पर्दा है, और उनके लिए बड़ा अजाब है। अगली की जो आयात है लगातार 12-13 आयात सफा नंबर 2 से लेकर सफा नंबर 3 के दरमियान तक, वो सब मुनाफिकीन के बारे में है। अल्लाह ने फरमाया वमिन الناس من يقول वमिन الناس, और लोगों में से बाज, मीन का मतलब होता है से, कुरान मजीद में मीन बहुत से मुकामात पर बाज के माना में आया है, यहां पर भी बाज के माना में, इसे कहते हैं मीन तबईदिया, तबईदिया मतलब बाज के माना में, तो मीन वमिन الناس, और लोगों में से बाज, मन يقول, जो कहते हैं आमन्ना बिल्लाह, हम अल्लाह पर ईमान लाए, वबिल योमिल आखिरी, और आखिरत के दिन पर, अल्लाह ने फरमाया वमा हुम बिमुमिनीन, और नहीं है वो ईमान लाने वाले, लोगों में से बाज जो कहते हैं हम अल्लाह और आखिरत के दिन पर ईमान लाए, हालांकि वो ईमान लाने वाले है नहीं। तो इससे यह पता चला कि हर इंसान जो ईमान का दावा करता है, जरूरी नहीं कि वो ईमान लाने वाला हो भी, अल्लाह ने खुद फरमा दिया कि कहते हैं हम ईमान लाए लेकिन है नहीं वो मोमिन, वो मा हुम भी मोमिनीन, क्यों क्यों वो मोमिन नहीं है? युखादिउन अल्लाह, युखादिउन फिल मुदारे खादा युखादि, उसे वो धोखा देते हैं अल्लाह को, वल्लदीन आमनु, और ईमान वालों को, हालांकि हकीकत क्या है जी, वो मा यखदाउना, और नहीं वो धोखा देते इल्ला अनफुसहुम, मगर अपने आप को, अपने आप को उन्होंने धोखे में डाला हुआ है, अल्लाह को तो नहीं धोखा दे सकते, वो हमारे ये शऊरून, और शऊर नहीं रखते, असल में उन्हें अकलो शऊर नहीं है, उन्हें अकल होती तो कभी भी ऐसा नहीं करते, असल में बात यह है कि उन्हें अकल नहीं है, इस वजह से ऐसे करते हैं। फी कुलूबिहिम मरदुन, फी कुलूबिहिम, उनके दिलों में मरदुन, बीमारी है, उनके दिलों में बीमारी है, फज़ादहुमुल्लाहु, बस अल्लाह ने ज्यादा कर दिया उन्हें मरदा, बीमारी ने, उनके दिलों में बीमारी है, अल्लाह ने उन्हें बीमारी में और ज्यादा कर दिया, वलहुम, और उनके लिए आजाबुन अलीम, दर्दनाक अजाब है। देखिए पीछे जो कुफार के लिए अजाब का तस्करा आया ना, तो वहां पर आया था
अज़ाबुन अज़ीम, बड़ा अज़ाब है। यहां जब मुनाफिकीन के लिए अज़ाब का तज़किरा आया तो आया वलहुम अज़ाबुन अलीम, उनके लिए दर्दनाक अज़ाब है। अलम अरबी में कहते हैं, अलम का मतलब होता है दर्द, हमजा के साथ, आइन के साथ नहीं। आइन के साथ जो अलम होता है उसका मतलब होता है झंडा, ठीक है। तो यहां पर अलम दर्द और अलीम दर्दनाक, उनके लिए दर्दनाक अजाब है। अच्छा, क्यों है दर्दनाक अजाब? बा यहां सबब के माना में है, याद रखिएगा। बा का मतलब होता है साथ, जैसा कि आपने पढ़ा भी बिस्मिल्लाह में भी पढ़ा, बा का मतलब होता है साथ, अल्लाह के नाम के साथ, अल्लाह के नाम से। लेकिन कुरान मजीद में बहुत से मुकामात पर बा सबब के माना में आते हैं, और खासकर वहां पर जब बदला बयान किया जा रहा होता है ना, मतलब अहले ईमान की जो जजा है वो बयान की जा रही है, या फिर अहले कुफार की सजा बयान की जा रही है, तो वहां पर अगर बा आएगा तो ये सबब के माना में होगा, उनके लिए दर्दनाक अजाब है। क्यों? बा सबब ये है कि मा कानू यकलिबून, जो वो झूठ बोला करते थे, पास कंटिन्यूस, फेल मुजारे से पहले काना चैप्टर आए तो मादी इस्तेमारी पास कंटिन्यूस होता है, जो वो झूठ बोला करते थे उसके सबब उनके लिए दर्दनाक अजाब है। मतलब ये दर्दनाक अजाब कयामत के दिन जो उन्हें होगा, कोई उन पर जुल्म नहीं है, उनके झूठ के सबब है। तो आपको पता है आयत नंबर 10 में कुरान मजीद में अक्सर मुकामात पर जो अल्लाह रब्बुल इज्जत अजाब को बयान करता है या सजा को बयान करता है ना, तो अल्लाह दोनों तरह की सजाओं को बयान करता है, दुनिया की भी और आखिरत की भी। बोले दुनिया की भी और आखिरत। तो यहां पर दुनिया और आखिरत की दोनों सजाएं बयान हुई। दुनिया की सजा यह है कि फज़ादहुमुल्लाहु मरदा, अल्लाह ने उनके इस निफाक की बीमारी को और ज्यादा कर दिया। अच्छा, आखिरत की सजा क्या है? आखिरत में उनके लिए वलहुम अज़ाबुन अलीम, दर्दनाक अज़ाब है। तो जब कभी भी जजा सजा आएगी ना, तो आप देखा करेंगे वहां दुनिया आखिरत की दोनों चीजें। फरमाया वा ईदा, और जब कीला कहा जाता है, कीला अगरचे फेल माजी है, तर्जमा होना चाहिए था कहा गया, लेकिन याद रखिएगा फेल माजी से पहले जब भी ईदा आता है तो वो फेल माजी को मुजारे के माने में कन्वर्ट करते हैं। तो इस वजह से हमने तर्जमा किया वा ईदा कीला, और जब कहा जाते हैं लहुम उनसे, क्या कहा जाता है? ला तुफ्सिदू फिल अर्दी, जमीन में फसाद ना करो। कालू, तो वो कहते हैं इन्नमा नहनु मुस्लिहून, हम तो बस इस्लाह करने वाले। कहते हैं जी हम तो फसाद नहीं कर रहे, हम तो इस्लाह करने वाले हैं, हम कैसे फसाद कर सकते हैं क्योंकि हम तो इस्लाह करने वाले हैं। अल्लाह अकबर। अल्लाह ने क्या फरमाया? अला, खबरदार जान लो, इन्नहुम, बेशक वो, हुमुल मुफसिदूना, वही है फसाद करने वाले, वलाकिन ला यशऊरून, लेकिन वो शऊर नहीं रखते, उन्हें तो अकल और समझ ही नहीं है कि असल फसाद करने वाले वही हैं। आयत नंबर 13, वइदा क़ील लहुम, और जब उनसे कहा जाता है आमिनू, ईमान लाओ। याद रखिएगा मीम के नीचे अगर जेर होना तो ये अमर का सीगा होगा, आमिनू ईमान लाओ, और अगर मीम पर जबर है तो ये फेल मादी है, आमनू वो ईमान लाए, ये फेल अमर है, आमिनू ईमान लाओ। जब उनसे कहा जाता है ईमान लाओ, कमा जैसे आमन नासु, लोग ईमान लाए, मतलब जैसे सहाबा किराम ईमान लाए हैं, तुम भी वैसा ईमान लाओ, खालिस ईमान ले आओ। कालू, तो वो कहते हैं अनुमिनु, क्या हम ईमान लाए, कमा आमन सुफहा, जैसे बेवकूफ लोग ईमान लाए, नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, सफी उनकी जमा सुफहा, कहते हैं जैसे ये बेवकूफ लोग ईमान लाए हम ऐसे ही ईमान ले आए। अला, जान लो, खबरदार, ये जो अला का लफ्ज होता है ना, ये मुतनब्बा कर, मुतनब्बे करने के लिए आता है, आपकी इंटेंशन के लिए, जान लो, मुतनब्बे हो जाओ, इन्नहुम, बेशक वो, हुमुस सफहा, वही बेवकूफ है। दो मरतबा हम आया, बात में जोर पैदा करें, बेशक वो वही बेवकूफ है, वलाकिन ला यालमून, लेकिन वो इल्म नहीं रखते, उन्हें तो इस चीज का इल्म ही नहीं है, असल में बेवकूफ वही है। अच्छा, मजीद अल्लाह ने उनकी कुछ अलामात सिफात को बताया, वइदा लकुल लदीना आमनू, वइदा, और जब लकू, मुलाकात करते हैं, मिलते हैं, अल्लदीना आमनू, उन लोगों से जो ईमान लाए, कालू, कहते हैं आमन्ना, हम भी ईमान लाए, वइदा, और जब खलाऊ, अलग होते हैं, इला शयातीनहिम, अपने शयातीन की तरफ,
कालू कहते हैं इन्ना माकुम, बेशक हम तो तुम्हारे साथ हैं। यहां शयातीन से क्या मुराद है जी? यहां शयातीन से मुराद जो मुनाफिकीन के बड़े सरदार हैं, या फिर इससे मुराद यहूद हैं, कि जब मुनाफिकीन यहूद के पास जाते हैं या अपने बड़े सरदारों के पास जाते हैं तो क्या होता है, उनको जाकर कहते हैं हम तो तुम्हारे साथ हैं। अहले ईमान के पास आते हैं तो कहते हैं हम तुम्हारे साथ हैं, इन्ना माकुम, कहते हैं हम तो ईमान ले आए। उनके पास जाते हैं तो जाकर उन्हें कहते हैं इन्ना माकुम, हम तो तुम्हारे साथ हैं। इन्नमा नहनु मुस्तहज़िऊन, हम तो मजाक कर रहे थे। मतलब ये जो हमने अहले ईमान को कहा ना आमन्ना ईमान ले, ये असल में हम मजाक कर रहे थे, इस्तेहज़ा कर रहे थे। अल्लाह ने फरमाया अल्लाहु यस्तहज़िउ बिहिम, असल बात यह कि अल्लाह इनके साथ मजाक कर रहे, ये असल में वो नहीं मजाक कर रहे, ये अल्लाह इनके साथ मजाक कर रहा है। वो यमुद्दुहुम, और वो इन्हें ढील देता है, अल्लाह इनको ढील दे रहा है। मद या मुद होते हैं ना किस चीज को खींचना, इसी से तजवीद के अंदर मद भी है कि आप उस लेटर को खींचते, तो मतलब अल्लाह उनको डील दे रहा है, खींच रहे, अल्लाह उनको छूट दे रहे। किस चीज में छूट दे रहे? फी तुग्यानिहिम, उनकी सरकशी में। यअमहून, अंधे भटक रहे हैं, अपनी सरकशी के अंदर ये अंधे भटक रहे हैं, अल्लाह इनको ढील दिए जा रहे। चलते हैं जी सूरतुल बकरा की आयत नंबर 16 से लेकर आयत नंबर 23 तक, कुरान मजीद का बल्कि पहले पारे का सफर नंबर 3 है। फरमाया उलाइका लदीना इश्तरौ दलालता बिलहुदा, उलाइका यही वो लोग हैं, लदीना जिन्होंने इश्तरौ खरीद लिया अब दलालता गुमराही को, बिलहुदा हिदायत के बदले। बा बदले के माना में भी आता है, यहां बदले के माना में है कि इन्होंने हिदायत के बदले में गुमराही को खरीद लिया। हालांकि इन्हें तो यह चाहिए था कि ये हिदायत को खरीदें, जिस हिदायत की अहले ईमान अल्लाह से दुआएं करते हैं कि अल्लाह इहदिना सिरातल मुस्तकीम, तो इन्होंने इस हिदायत के बदले में गुमराही को खरीद लिया। अच्छा, अब ये जो इनकी खरीदो फरोख्त है, ये जो इनकी इन्वेस्टमेंट थी, तिजारत थी, इससे क्या इनको फायदा हुआ? फरमाया फमा रबिहत तिजारतुहुम, नहीं फायदा दिया उन्हें उनकी तिजारत, उन्हें उनकी तिजारत ने कोई फायदा नहीं दिया। वमा कानु मुहतदीन, और नहीं है वो हिदायत याफ्ता, ना तो उन्हें इस तिजारत से कोई फायदा हुआ और ना ही वो हिदायत पर है। मतलब अपने आप को हिदायत पर ना समझे, ना वो हिदायत पर है, ना उन्हें उसकी तिजारत से, उनकी तिजारत ने उन्हें कोई फायदा दिया। अब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने मुनाफिकीन के लिए दो मिसालों को बयान किया, पहली मिसाल आग की मिसाल और दूसरी मिसाल बयान कीजिए बारिश की मिसाल। आग की मिसाल जो है ना, ये उन मुनाफिकीन के लिए है जो अपने निफाक के अंदर बहुत शदीद थे, शदीद मुनाफिकीन, मुसलमानों से हद दर्जे का बुग्ज रखने वाले, इस्लाम के खिलाफ हर प्रोपेगंडे का हिस्सा बनने वाले। और जो इसके बाद बारिश की मिसाल, ये उन मुनाफिकीन के लिए है जिनका निफाक शदीद दर्जे का नहीं था, बस जो दुनिया की लालच की वजह से, दुनिया के फायदे की वजह से मुसलमानों के साथ जुड़ जाते और इनसे अलग हो जाते। ठीक है जी, तो पहले शदीद मुनाफिकीन की मिसाल, आग वाली मिसाल को सुनिए। अल्लाह ने फरमाया मसलुहुम, उनकी मिसाल, किन की मिसाल? मतलब ये जिनका पीछे तस्करा गुजरा है, मुनाफिकीन की मिसाल कैसे है उनकी मिसाल? कमसलिल लदी इस्तौकद नारा, उस शख्स की मिसाल की तरह है, लदी, जिसने इस्तौकद जलाया नारा, आग को, उस शख्स की मिसाल की तरह है जिसने आग को जलाया। फलम्मा, पस जब, अदाअत, रोशन कर दिया उस आग ने, जब उस आग ने रोशन कर दिया किस चीज को? मा, जो, हौलहु, उसके इर्द गिर्द है, जो उसके इर्द गिर्द है, आग ने जब उसको रोशन कर दिया, ज़हब अल्लाहु बिनूरिहिम, तो अल्लाह उनकी रोशनी को ले गया। एक शख्स ने देखे ना आग को जलाया, उसे कुछ दिखाई नहीं दे रहा, उसने आग जलाई कि उससे कुछ फायदा हासिल कर सके, कोई चीज उसे दिखाई दे सके। पिछले जमानों में जिस तरह लाइट के लिए या रास्ता मालूम करने के लिए आग जलाकर हाथ में पकड़ी जाती, जब इसने आग को जलाया, जब आग ने हर चीज को रोशन कर दिया,
तो इसकी आंखों की बिनाई चली गई। ये है मुनाफिकीन की मिसाल कि बड़ा कहते थे मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी नबी आएंगे, यहूद से जब सुनते तो कहते हम ईमान लाएंगे, अब जब आखिरी नबी आ चुके हैं हर तरफ रोशनी फैल रही है तो ये अंधे हो गए मुनाफिकीन। ये मिसाल है, समझ आई आपको मिसाल। ज़हबल्लाहु बिनूरिहिम, अल्लाह उनके नूर को ले गया, उनकी आंखों की बिनाई को अल्लाह ले गया। वतरकहुम, और छोड़ दिया उन्हें फी ज़ुलुमातिन, अंधेरों में, उन्हें अंधेरों में छोड़ दिया। ला युबसिरून, वो नहीं देख सकते, अंधेरों में उन्हें कुछ दिखाई नहीं देता, कुछ समझ ही नहीं होता क्या हो रहा। सुम्मुन, बहरे हैं। बुकमुन, गुंगे हैं। रुमियुन, अंधे हैं। फहुम ला यर्जिउन, वो नहीं लौटेंगे, क्योंकि ये शदीद किस्म के मुनाफिकीन। अल्लाह ने बता दिया इनके दिलों पर भी, वो कुफार के दिलों पर जैसे मोहर लगी थी ना, तो ये इतने शदीद हो चुके हैं कि ये अंधे गूंगे बहरे हैं, हक के लिए ये कभी नहीं लौटेंगे। अच्छा, अब इनके मुकाबले में जो दूसरे मुनाफिकीन की जमात थी, औ, उनके लिए मिसाल है जी बारिश की। औ या कसयिबिन, बारिश की तरह। मिनस समाई, आसमान से, आसमान से जैसे बारिश उतरती है ना, तो या बारिश की तरह, यानी या उनकी मिसाल है उस शख्स की तरह जिसने आग जलाई, या मिसाल है बारिश की तरह। मिनस समाई, आसमान से। सईब किसको कहते हैं? बारिश। फी ही, उसमें, यानी उस बारिश में। ज़ुलुमातुन, अंधेरे हैं। वा रअदुन, रअद किसको कहते हैं जी? गर्ज को, ये जो आवाज वाली बिजली होती है उसको रअद कहते हैं। वा बर्कुन, और चमक, जो चमकने वाली बिजली होती है ना, जिसकी रोशनी होती है उसको बर्क कहते हैं। ऐसी बारिश है जिसके अंदर रअद भी है और बर्क भी है, गर्ज भी है और चमक भी है। यजअलूना असाबिअहुम, वो डालते हैं अपनी उंगलियों को, फी आदानिहिम, अपने कानों में, अपनी उंगलियों को अपने कानों में डालते हैं। क्यों? मिनस सवाइकी, साइकतुन की जमा सवाई, गिरने वाली बिजली। सवाइक यानी गिरने वाली बिजलियों के डर से, हदर अल मौत, मौत से बचते हुए, कहीं हमें मौत ना आ जाए। वल्लाहु मुहीतुम बिल काफिरीन, और अल्लाह काफिरों को घेरे हुए है। चलिए जी, पहले इस आयत करीमा को समझ लीजिए, बल्कि पहले अगली आयत का तर्जमा पढ़ते हैं, आयत नंबर 20, फिर इस पूरी आयत, दोनों आयात का खुलासा बयान करते हैं कि इस मिसाल में अल्लाह ने क्या बयान किया। बारिश की मिसाल, यकादुल बर्कु, करीब है कि ये चमकने वाली बिजली, यख्तफु अबसारहुम, उचक ले उनकी आंखों को, कुल्लमा, जब कभी, अदा लहुम, रोशन होती है उनके लिए, मशौफी, उसमें चलने लगते हैं, वइदा अज़लम अलैहिम, और जब उन पर अंधेरा होता है, कामू, तो खड़े हो जाते हैं, अंधेरा होता है तो खड़े होकर देखने लगते हैं कि आप क्या होगा। वलौ, और अगर शाह अल्लाहु, अल्लाह चाहता, ला ज़हबा, तो अल्लाह ले जाता, भी समाहिम, उनकी समातों को, वाबसारिम, और उनकी बसारतों को, अगर अल्लाह चाहता तो अल्लाह उनकी समातों और बसारतों को ले जाता। इन्नल्लाहा अला कुल्ली शैइन क़दीर, बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। बोले बेशक अल्लाह हर चीज पर कादिर है। ये वो मुनाफिकीन है जो शदीद निफाक वाले नहीं थे, बल्कि दुनिया के लालची थे। होता इस तरह कि जब मुसलमानों को कोई खुशखबरी मिलती, मतलब गजवाए बदर में जीत गए, दीगर किसी गजवात से कोई माले गनीमत आता, कोई दुनियावी, तो ये मुनाफिकीन बड़े खुश खुश मुसलमानों के साथ चलना शुरू हो जाते कि जी हम भी मुसलमान हैं। ये मतलब है कि जब रोशनी होती तो चलने लगते, और जब अंधेरा होता तो खड़े होकर देखते आप क्या करना है। मतलब गजवाए ओहद की तरह के कोई सख्त हालात आ जाते तो ये बेचारे परेशान हो जाते हैं, गजवाए खंदक की तरह के सख्त हालात आते तो खड़े होकर देखने लगते कि आप क्या करना है, मुसलमानों के साथ चलना है या नहीं, क्योंकि दुनिया के लालची। अल्लाह, तो इनकी वापसी का रास्ता अल्लाह ने बंद नहीं किया। वो जो पहले मुनाफिकीन थे ना, उनके बारे में तो फरमा दिया सुम्मुन बुक्मुन उम्युन फहुम ला यर्जिउन, लेकिन इनके बारे में अल्लाह ने क्या फरमाया कि अगर अल्लाह चाहता लज़हब बिसमाइहिम, तो अल्लाह इनकी समातों बसारतों को भी ले जाता, लेकिन अल्लाह लेकर नहीं गया। तो मतलब इनकी वापसी का रास्ता बाकी है अगर ये आना चाहे। तो देखा आपने, ये तफसील के साथ आयत नंबर 20 तक इन आयात में मुनाफिकीन का तज़किरा। अब आते हैं जी कुरान की दावत,
कुरान की पहली बाकायदा दावत की तरफ। कुरान ने जो दावत दी अपने पढ़ने वालों को कि या अय्युहन्नास, ए लोगो, उबुदू, इबादत करो, रब्बकुम अपने रब की, अल्लादी जिसने, खलकाकुम पैदा किया तुम्हें, वल्लदीना और उन लोगों को जो मिन कबलिकुम तुमसे पहले हैं, उस अल्लाह की इबादत करो, अपने रब की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया और तुमसे पहले लोगों को पैदा किया, लअल्लकुम तत्तकून ताकि तुम्हारे दिलों में अल्लाह का डर, अल्लाह का तकवा आ जाए, तुम्हारे दिलों में अल्लाह का, तुम अल्लाह से डर जाओ, अल्लाह का तकवा इख्तियार करने वाले बन जाओ। अल्लाह ने तुम्हें और तुमसे पहले लोगों को पैदा किया, तुम इसलिए अल्लाह की इबादत करो। तो ये कुरान की पहली बाकायदा दावत है। जो कुरान जब आप पढ़ते हैं तरतीब के मुताबिक तो कुरान की दावत आती है और ये दावत तौहीद है, उबुदू रब्बकुम अपने रब की इबादत करो। फिर अल्लाह ने उस रब के बारे में बता दिया कि वो जो तुम्हारा रब। तो देखिए अल्लाह की तमाम मखलूकात के अंदर, अगर आप ये सवाल पूछे ना कि अल्लाह की तमाम मखलूकात में जो एक मास्टरपीस होते हैं ना, अल्लाह की मखलूकात में एक ऐसी कोई मखलूक जो अल्लाह की तखलीक का बेहतरीन शाहकार है तो वो इंसान है। तो अल्लाह ने जहां अपनी इबादत का हुक्म दिया वहां इंसान की तखलीक का जिक्र भी कर दिया कि अगर वो अल्लाह तुम्हें इबादत का हुक्म दे रहा है तो कोई ये तुम पर जुल्म नहीं है, उसने तुम्हें पैदा भी तो किया, उस रब की इबादत करो जिसने तुम्हें पैदा किया, तुमसे पहले लोगों को पैदा किया। फिर अल्लाह ने मजीद अपनी कुदरत की निशानियां बयान की, जरा सुनिए कौन सी, अल्लज़ी जअल लकुमुल अर्ध फिराशा, वो अल्लाह जिसने तुम्हारे लिए जमीन को फर्श बनाया, वस्समा बिना और आसमान को छत बनाया, वह अनज़ल मिनस समाई और नाजिल किया आसमान से मान पानी, फाखरजा बिही उस पानी से निकाला, मिनस समराती फलों को, रिज़्क लकुम तुम्हारे लिए रिज़्क, अल्लाह ने तुम्हारे लिए फलों का रिज़्क निकाल दिया उस पानी से, उस बारिश से, फला तजअलू लिल्लाहि अंदादा, अल्लाह के साथ शरीक ना बनाओ, निद उनकी जमानदाद, वह अंतुम तालमून और तुम जानते हो। तो देखें इन दो आयात की इब्तिदा भी दावत तौहीद से थी और इंतहा भी। इब्तिदा में क्या था, इबादत करो, और इंतहा यह है अल्लाह के साथ किसी दूसरे को शरीक ना ठहराओ। तो ये दोनों चीजें बहुत जरूरी है, अल्लाह की इबादत करना भी और अल्लाह के साथ शरीक ना ठहराना भी। देखिए आज उम्मते मुहम्मदिया के बहुत से लोग अल्लाह की इबादत करते हैं लेकिन अल्लाह के साथ शरीक भी दूसरों को ठहराते हैं। वो ये समझते हैं कि शायद कलमा पढ़ लिया तो इसके बाद हम जो मर्जी करते फिरें ये शिर्क या कुफर नहीं आएगा। शिर्क सिर्फ वो है जो बुतों के सामने मक्का के मुशरिकीन जुनाक झुका करते थे, सिर्फ वो शिर्क है, हालांकि ऐसी बात तो नहीं है। तो ईमान लाना, एक अल्लाह की इबादत करना और उसके साथ किसी को शरीक ना ठहराना, सिर्फ इबादत काफी नहीं है बल्कि शिर्क की नफी भी लाजमी है। और आपके कलमा तैयबा में यही तो दो चीजें हैं, ला इलाहा इल्लल्लाह, ला इलाहा में नफी है और इल्लल्लाह में इस्बात है। तो ये दोनों चीजें अकीदा तौहीद की बुनियाद है, ना सिर्फ अल्लाह की इबादत की जाएगी बल्कि माबूदाने बातिला की नफी भी की जाएगी, शिर्क का इनकार भी किया जाएगा, तब जाकर इंसान शिर्क से बच सकेगा अल्लाह की तौफीक से। अब देखो अगर कुरान मजीद की इस दावत को कबूल नहीं करते या अय्युहन्नास उबुदू रब्बकुम, तो फिर तुम्हारे लिए चैलेंज है और वो क्या है, वह इन कुंतुम, और अगर तुम हो, फी रैबिन शक में, किस चीज से जी, मिम्मा, मिम्मा असल में है मिन मां, मिन का मतलब से मां जो, अगर तुम शक में हो उससे जो, नज़लना अला अब्दिना हमने अपने बंदे पर उतारा, अगर तुम उससे शक में हो जो हमने अपने बंदे पर उतारा, फतू बिसूरतिम मिन मिस्लिही, तो फिर इस कुरान की तरह की एक सूरत लेकर आओ, फतू तो लाओ, बिसूरतिम एक सूरत में मिस्लिही इस कुरान की तरह। तुम्हें अगर शक है नहीं इस कुरान पर तो फिर तुम भी इस कुरान जैसी एक सूरत लेकर आ जाओ, वदऊ शुहदा अकुम, और अपने मददगारों को भी बुला लो, शहीद उनकी जमा शुहदा,
मिन दोन इल्ला, जो अल्लाह के अलावा है, इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। मतलब अगर तुम ये समझते हो तुम अकेले कुरान जैसी एक सूरत नहीं ला सकते, तो बाकी मददगारों को भी बुला लो जिनकी तुम इबादत करते हो, सारे मिलकर कुरान जैसी एक सूरत लाकर दिखा दो। चलते हैं जी आयत नंबर 24 से लेकर 29 तक। अल्लाह ने फरमाया फा इल्लम तफालू, बस अगर तुम ना कर सको, वलन तफालू, और तुम हरगिज नहीं कर सकोगे, फत्तकुन्नार, तो उस आग से डरो, अल्लती वकूदुहन नास वल हिजारा, वो आग की जिसका ईंधन लोग और पत्थर है, जिस आग का ईंधन लोग और पत्थर है, उस आग से डरो। कुरान के मतलब ना तुम दावत को मान रहे हो, दावत को नहीं मान रहे तो भी कुरान जैसी एक सूरत लाओ, चैलेंज एक्सेप्ट करो, चैलेंज को भी नहीं माने कुरान जैसी एक सूरत भी, और आपको पता है मुशरिकीन मक्का ने इस चैलेंज को नहीं एक्सेप्ट किया, और आपने कल तारुफी लेक्चर में पढ़ा भी ये बात, अगर मुशरिकीन मक्का इस चैलेंज को मान लेती तो उन्हें गज़वाए बदर, उहुद, खंदक, दीगर गज़वात करने की जरूरत ही पेश ना आती, कुरान जैसी एक सूरत ले आते, साबित हो जाता कि नाउज़ बिल्लाह नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे नहीं है और वो सच्चे हैं। लेकिन उनको पता था कि कुरान जैसी सूरत लाना हमारी इस्तेताद की बात नहीं। फरमाया वबशिरिल लदीन आमनू, और खुशखबरी दीजिए उन लोगों को जो ईमान लाए, वामिलुस सालिहात, और उन्होंने नेक अमाल किए। कुरान मजीद में 90% ईमान के साथ अमले साले का जिक्र है, पता चला नेक अमाल के बगैर ईमान की कोई हैसियत नहीं। तो खुशखबरी दीजिए जरा ईमान वालों को जी जो ईमान लाए और उन्होंने नेक अमाल किए, क्या खुशखबरी, अन्ना लहुम, ये कि उनके लिए है जन्नातिन तजरी, बागात हैं, तजरी बहती है, मिन तहती अलनार, उनके नीचे से नहरें, उनके लिए बागात हैं जिनके नीचे से नहरें बहती हैं, कुल्लमा रुज़िक़ू, जब कभी उन्हें रिस्क दिया जाएगा, मिनहा इन बागात से, मिन समरातिन, फल का रिस्क, का रिस्क, जब कभी उन्हें फलों का रिस्क दिया जाएगा, कालू, वो कहेंगे हाज़ल्लज़ी, ये है जो रुज़िक़ना, हमें रिस्क दिया गया, मिन कब्लू, इससे पहले, जब कभी उन्हें रिस्क दिया जाएगा तो वो कहेंगे ये है वो जिसका, जो कि हमें इससे पहले भी रिस्क हमें दिया गया था। ये जो रुज़िक़ना है ना और रुज़िक़ू, ये दोनों फेल मजहूल है, पैसी वाइज है, वह उतू, ये भी फेल मजहूल है, और वो दिए जाएंगे भी ही इससे मुतशाबिह, मिलता जुलता, मतलब दुनिया के फलों से मिलते जुलते फल दिए जाएंगे। देखिए इंसान की फितरत है, कोई नई चीज सामने आती है ना तो वो खाते हुए कराहत महसूस करते हैं कि पता नहीं कैसी होगी कैसी नहीं, तो मतलब जन्नत की जो फल होंगे वो शक्लो सूरत के एतबार से दुनियावी फलों से मिलते जुलते होंगे, लेकिन जायके के एतबार से दुनियावी फलों से हजार हा बेहतर होंगे। तो अल्लाह ने फरमाया जब उन्हें फल दिए, रिस्क लिया जाएगा फलों का, तो कहेंगे ये तो हमें पहले भी दिया गया, मतलब वो जाहिरी शक्लो सूरत देकर कहेंगे, लेकिन जब खाएंगे तो अंदाजा होगा कि नहीं ये वो नहीं है। वलहुम, और उनके लिए, फीहा, इसमें, यानी के इन जन्नतों में, अजवाज मुताहरा, पाकीजा बीवियां हैं, वहुम, और वो, फीहा, इन जन्नतों में, खालिदून, हमेशा रहेंगे, उनके लिए इन जन्नतों में पाकीजा जोड़े हैं, अजवाज असल में जौज उनकी जमा है, अजवाज पाकीजा, ये पाकीजगी दो एतबार से है, जिस्मानी और अखलाकी, दोनों एतबार से पाकीजा, और वो उसमें हमेशा हमेशा रहेंगे। अल्लाह अकबर। कुरान मजीद के अंदर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बेशुमार मिसालों को बयान किया। ये जो कुरानी मिसालें बयान हुई ना, इन मिसालों के बारे में अल्लाह रब्बुल इज्जत ने कुलिया और कानून, एक कायदा यहां पर बयान कर दिया सूरतुल बकरा की आयत नंबर 26 में, कि मिसालों को सुनकर ईमान वालों का रवैया कैसा होता है और कुफार का रवैया कैसा होता है। इन्नल्लाह, बेशक अल्लाह, ला यस्तहयी, नहीं वो शर्माता, अल्लाह को हया नहीं आती, अन यदरीबा मसलन, ये कि वो बयान करे मिसाल, अल्लाह मिसाल को बयान करने से हया नहीं करता।
अच्छा, मसलम, कोई भी मिसाल। ये जो मा है ना, मीम और अलिफ मा, ये जब किसी इसम के आखिर में ऐसे आता है ना शब्द के साथ मसलम, तो इसका मतलब हो जाता है कोई भी मिसाल, एनी एग्जाम्पल, कोई भी मिसाल। अल्लाह रब्बुल इज्जत किसी भी मिसाल को बयान करने से वो हया नहीं करता। बाउदतन, मच्छर की, फमा फौकहा, या फिर उससे भी कोई अगली मिसाल, मच्छर की या उससे अगली मिसाल बयान करने में भी अल्लाह कोई हया नहीं करता। अच्छा, क्या होता है जब अल्लाह मिसाल बयान करते हैं? फअम्मल्लदीना आमनू, तो वो लोग जो ईमान लाए, फयालमूना, वो जानते हैं, अन्नहुल हक्कु मिन रब्बिहिम, कि ये उनके रब की तरफ से हक है। वअम्मल्लदीना कफरू, और वो लोग जिन्होंने कुफर किया, फयकुलूना, तो वो कहते हैं, मादा अरादल्लाहु, क्या अल्लाह ने इरादा किया, बिहाजा, इसके मसला मिसाल, अल्लाह ने इस मिसाल से क्या इरादा किया, वो ये कहते हैं। तो देखा, अहले ईमान ये कहते हैं कि अल्लाह की तरफ से हक है, जो भी मिसाल है, जो भी आयत है, जो भी बात अल्लाह की तरफ से उतरी है, हक है। और कुफार कहते हैं, अल्लाह ने इस मिसाल को बयान करके क्या इरादा किया, क्या चाहा? अल्लाह ने फरमाया जी, युदिल्लु बिही कसीरन, अल्लाह बहुत सो को गुमराह करते हैं इस कुरान से, मतलब कुरान पढ़कर हिदायत नहीं पाते और गुमराह हो जाते हैं। वह यहदी बिही कसीरा, और अल्लाह बहुत सो को हिदायत देता है इस कुरान से, लेकिन फिर अल्लाह ने बता दिया, वमा युदिल्लु बिही, और नहीं अल्लाह गुमराह करता भी इस कुरान से, इल्लल फासिकीन, मगर गुनाहगारों को, फासिक लोगों को ही अल्लाह इस कुरान से गुमराह करते, फासिक लोग इस कुरान से गुमराह होते हैं। अब अल्लाह ने अगली आयत में बताया, आयत नंबर 27 में, 27 में, कि वो गुमराह लोग, वो फासिक लोग असल में है कौन? फरमाया, अल्लज़ीन यनकुदून अहदल्लाह, वो लोग जो अल्लाह के अहद को तोड़ते हैं, मिन बाद मीसाकही, उसके पुख्ता हो जाने के बाद, अल्लाह के अहद को उसके पुख्ता हो जाने के बाद तोड़ते हैं, वह यक्ताउना, और काटते हैं, मा अमर अल्लाह बिही, जिसका अल्लाह ने हुक्म दिया, यूस अला के उसे मिलाया जाए, जिसको मिलाने का अल्लाह ने हुक्म दिया उसको ये काटते हैं, मतलब रिश्ते नातों को काटते हैं, अल्लाह के अहद को तोड़ते हैं और रिश्ते नातों को काटते हैं। नंबर तीन, वह युफ्सिदून फिल अर्द, और जमीन में फसाद करते हैं। फरमाया, उलाइका हुमुल खासिरून, तो यही तो वो लोग हैं जो खसारा पाने वाले हैं। बोले, यही वो लोग हैं जो खसारा पाने वाले हैं। कैफ तकफुरून बिल्लाही, कैसे तुम कुफर करते हो अल्लाह का, तुम अल्लाह का इनकार कैसे करते हो? वकुंतुम अमवाता, और तुम तो मुर्दा थे, तुम बेजान थे। मैयत की जब जमा है अमवात, बेजान चीज को कहते हैं मैयत, हालांकि तुम तो बेजान थे। फअहयाकुम, अल्लाह ने तुम्हें जिंदा किया, इस जिंदगी से मुराद ये जो जिंदगी हम गुजार रहे हैं, दुनिया की जिंदगी। थुम्मा, फिर युमीतुकुम, वो अल्लाह तुम्हें मौत देगा, इस मौत से मुराद जो इस दुनिया जिंदगी के बाद आने वाली मौत है, वो तुम्हें मौत देगा। थुम्मा युहयीकुम, फिर वो तुम्हें जिंदा करेगा, इस जिंदगी से मुराद कयामत के दिन उठाया जाना है। अच्छा, जब तुम्हें जिंदा करेगा तो क्यों जिंदा करेगा, क्या मकसद है जिंदा का? थुम्मा इलैही तुरजऊन, फिर तुम उसी की तरफ लौटाए जाओगे, पैसिव वाइज है, तुरजऊन, फिर तुम उसी अल्लाह की तरफ लौटाए जाओगे, फेल मजहूल। फिर अल्लाह ने अपनी और निशानियों को बयान किया, हुवल्लज़ी खलक़ लकुम, अल्लाह वो दात है जिसने पैदा किया, लकुम, तुम्हारे लिए, क्या पैदा किया? मा फिल अर्दी जमीया, जो जमीन में है सब का सब। फिर क्या हुआ जमीन में सब पैदा करने के बाद? सुम्मस्तवा इलस्समाई, फिर वो मुतवज्जे हुआ आसमान की तरफ, फसव्वा, उसने बराबर कर दिया, हुन्ना, इन आसमानों को, सब आसमावात, इन सात आसमानों में, अल्लाह ने जमीन को पैदा किया, जमीन को पैदा करने के बाद वो आसमानों की तरफ मुतवज्जे हुआ और आसमानों को सात आसमानों में उस अल्लाह ने बराबर कर दिया। वह हुआ बिकुल्ली शैइन अलीम, और अल्लाह हर चीज का इल्म रखने वाला है। तो अल्लाह ने जमीन में जो कुछ है तुम्हारे लिए पैदा किया, हम जो जानते हैं नहीं जानते, अल्लाह ने सब हमारे लिए पैदा किया। और फिर अल्लाह ने आसमानों को सात की तादाद में पैदा किया, और जैसा कि सही हदीस से पता चलता है कि जमीनों की तादाद भी सात है। रब्बुल अर्दीन सबा, सात जमीनों का रब। चलते हैं जी, सफर नंबर 5, आयत नंबर
30 से लेकर आयत नंबर 37 तक फरमाया अल्लाह रब्बुल इज्जत ने, जिसमें आदम अलैहिस्सलाम की तख्लीक का तज़किरा है। फरमाया व इज़ क़ाल रब्बुक लिल मलाइकति इन्नी जाइलुन फिल अर्द खलीफा, व इज़ क़ाल रब्बुका, और जब कहा आपके रब ने लिल मलाइकति फरिश्तों से, क्या कहा अल्लाह ने फरिश्तों से, इन्नी जाइलुन, बेशक मैं बनाने वाला हूं, फिल अर्दी जमीन में, क्या बनाने वाला हूं जी, खलीफा, अपना नाइब, अपना खलीफा। देखिए खलीफा अरबी जुबान में मुख्तलिफ मानी में इस्तेमाल होता है, जो मारूफ मानी है, एक वो जो किसी का जानशीन बनकर आए, और दूसरा वो जो किसी के अवामिर को नाफिज करने के लिए आए। तो अल्लाह ने इंसान को जमीन पर भेजा ताकि वो अल्लाह की जमीन पर अल्लाह के अवामिर को, अल्लाह के हुक्मों को कायम कर सके। तो मैं जमीन पर एक खलीफा बनाने वाला हूं। कालू, फरिश्तों ने कहा, अतजअलू फीहा, ए अल्लाह क्या तू बनाता है इसमें, यानी जमीन में, अर्थ चूंकि मोनस है तो इसलिए फीहा आया, फी ही नहीं आया, ए अल्लाह क्या तू जमीन में बनाता है किसको, मैं उफ्सिदुफिया, जो जमीन में फसाद करेगा, वयस्फिकुद दिमा, और खून बहाएगा, जमीन के अंदर खूनों को बहाएगा और फसाद करेगा, कि तू उस इंसान को अल्लाह जमीन में भेज रहा है। फरिश्तों ने ये सवाल कर दिया। वह नहनु, और हम, नुसब्बिहु बिहम्दिका, ए अल्लाह हम तेरी हम्द के साथ तेरी तस्वीह बयान करते हैं। तस्वीह मतलब अल्लाह की पाकी बयान करना, कि वो हर नुक्स, कमी से, ऐब से पाक है, और हम मतलब तारीफ के काबिल भी वो भी है। तो सबसे बेहतरीन फरिश्तों का जिक्र है हदीस के मुताबिक, और वो क्या है, सुबहानल्लाह व बिहम्दिही, अल्लाह की जिसमें तस्बीह भी है और हम्द भी है, ये है फरिश्तों का जिक्र। फरिश्तों ने कहा था, अल्लाह हम तेरी तस्बीह करते हैं तेरी हम्द के साथ, व नुकद्दिसु लक, और तेरी तकदीस, तेरी पाकी बयान करते हैं। कला, अल्लाह ने फरमाया, इन्नी आलमू, बेशक मैं जानता हूं, मा ला तालमू, जो तुम नहीं जानते, ए मेरे फरिश्तों में वो जानता हूं जो तुम नहीं जानते। वअल्लमा, और अल्लाह ने सिखाए, आदमा, आदम अली सलाम को, अल अस्मा अ नाम कुल्लहा, सारे के सारे, अल्लाह ने आदम अली सलाम को सारे के सारे नाम सिखाए, मतलब मुख्तलिफ चीजों के नाम सिखाए, इल्म दिया आदम अली सलाम को। थुम्मा, फिर, आरादहुम, पेश किया उन्हें, अल मलाइकाती, फरिश्तों पर, फकाला, तो अल्लाह ने फरमाया फरिश्तों से, अंबियूनी, बताओ मुझे, बेअस्मा इहाउलाई, इन चीजों के नाम, इन कुन तुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो। अल्लाह ने फरिश्तों से क्या कहा जी, कि अगर तुम सच्चे हो तो जरा मुझे इन चीजों के नाम बताओ, मतलब ये जो तुमने दावा किया था ना कि इंसान फसाद करेगा, खून बहाएगा, अगर तुम इसमें सच्चे हो तो जरा इन चीजों के नाम बताओ। कालू, फरिश्तों ने कहा, सुबहानका, ए अल्लाह तू पाक है, ला इल्म लना, हमें कोई इल्म नहीं है, इल्ला मा अल्लमतना, सिवाय उसके जो तू हमें सिखा दे, ए अल्लाह हमें तो सिर्फ वो इल्म है जो तूने हमें सिखाया, इन्नका अंतल अलीमुल हकीम, ए अल्लाह तू इल्म रखने वाला, हिकमत वाला है। काला, अल्लाह ने फरमाया, या आदमु, ए आदम, अंबिहुम, बताओ जरा इन्हें, बी अस्माइहिम, इन चीजों के नाम, फलम्मा, पस जब, अंबाअहुम, उन्हें बताया, बी अस्माइहिम, इन चीजों के नाम, कौला, तो अल्लाह ने फरमाया, यानी फरिश्तों से कहा, अलम अकुल लकुम, क्या मैंने तुम्हें नहीं कहा था, इन्नी आलमु गैब अस्समावाति वल अर्द, कि मैं आसमानों और जमीन के गैब को जानता हूँ, व आलमु, और मैं जानता हूँ, मा तुबदूना, जो तुम जाहिर करते हो, व मा कुंतुम तक्तुमून, और जो तुम छुपा रहे थे, जो तुम छुपा रहे थे मैं उसको भी जानता हूं, जो तुम जाहिर करते हो मैं उसको भी जानता हूं। फरिश्ते क्या छुपा रहे थे, बाद ने कहा इससे मुराद इबलीस है, कि मतलब वो जो इबलीस अपने दिल के अंदर इंसान के हसद को छुपा रहा था, बाद ने कहा इससे मुराद ये है कि फरिश्तों ने इंसान की सिर्फ बुरी सिफात को जिक्र किया, खून बहाना, फसाद करना, हालांकि अच्छी सिफात भी तो थी, हालांकि फरिश्तों ने वो तो जिक्र नहीं की। तो अल्लाह ने फरमाया जो तुम छुपा रहे थे, जो तुम जाहिर कर रहे हो, मैं सबको जानता हूं। फिर अल्लाह ने फरिश्तों को आदम अलैहिस्सलाम की तादीम के लिए उनको सजदा करने का हुक्म दिया। वा इज़ कुलना, और जब हमने कहा, लिल मलाइकति, फरिश्तों से, उस्जुदु लि आदमा,
सजदा करो आदम अली सलाम को, फसजदू, तो उन्होंने सजदा किया इल्ला इबलीस, सिवाय इबलीस की। अबा, उसने इनकार कर दिया। वस्तकबरा, और तकबुर कर दिया। वकान मिनल काफिरीन, और काफिरों में से हो गया। इबलीस ने इनकार किया, तकबुर किया और काफिरों में से हो गया। वकुलना, और हमने कहा या आदम उस्कुन, ए आदम तुम रहो, उतरो, अंता तो, वज़ौजुका और तेरी बीवी, अल जन्नता जन्नत में। सकन का मतलब होता है ना रिहाइश, तो उस्कुन का मतलब है रहो। ए आदम तुम और तुम्हारी बीवी जन्नत में रहो। वकुला, और तुम दोनों खाओ पियो, मिनहा इससे यानी जन्नत से, रगदन वाफर मिकदार में, हैथु शिअतुमा जहां से तुम चाहो। वला तकरबा, और तुम करीब ना जाना, हादी शजरा था इस दरख्त के, फतकूना मिन अज़्ज़ालिमीन, तुम जालिमों में से हो जाओ। इस दरख्त के करीब ना जाना, तुम जालिमों में से हो जाओगे। अब क्या हुआ, हजरत आदम अलैहिस्सलाम और अम्मा हवा क्या उस दरख्त के करीब नहीं गए जिससे अल्लाह ने रोका था? नहीं। फअज़ल्ला, बस फिसला दिया हुमा उन दोनों को, शैतान और शैतान ने उन दोनों को फिसला दिया। अनहा उससे, फअख़रजहुमा, उन दोनों को निकलवा दिया शैतान, शैतान ने उन दोनों को निकाल दिया। मिम्मा, उसमें से जिसमें काना, वो दोनों थे फी ही, उसमें जिसमें वो थे, शैतान ने उन दोनों को निकलवा दिया। वकुलना, और हमने कहा एह भी तू उतरो जन्नत से, तुम उतरो, बअदुकुम लिबअदिन अदुव, तुम्हारे बाज के दुश्मन है। जन्नत से उतरो, तुम्हारे बाज के दुश्मन है। वलकुम, और तुम्हारे लिए फिलार्दी जमीन में मुस्तकरुन ठिकाना है, व मताउन, और फायदा, इलाहीन, एक वक्त तक, एक मुकरर वक्त तक जितने चाहो जमीन में मजे लो, फायदे उठाओ, एक मुकरर वक्त तक ये फायदे होंगे, उसके बाद बस। फतलक्का, पस सीखे आदमु, आदम अलैहिस्सलाम ने, मिर रब्बी, अपने रब से, कलिमातिन, कुछ कलिमात, कुछ अल्फाज, फताब अलैहि, तो अल्लाह ने उनकी तौबा को कबूल किया। तो क्या कलिमात आदम अलैहि सलाम ने सीखे थे? रब्बना ज़लमना अनफुसना व इन लम तग़फिर लना व तरहमना लनकूनन्ना मिनल खासिरीन। अल्लाह ने फरमाया इन्नहू हुवत तव्वाबुर रहीम, बेशक वो अल्लाह तो है ही तौबा कबूल करने वाला, रहम करने वाला। सफर नंबर 6 आयत नंबर 38 से लेकर 48 तक। कुलना, हमने कहा इहबितू मिनहा जमीअन, तुम सब के सब यहां से उतरो। फइम्मा यातियन्नकुम मिन्नी हुदन, तो जो आएगी तुम्हारे पास मेरी तरफ से हिदायत, फमन तबिया हुदाया, जिसने इतिबा की मेरी हिदायत की, फला खौफुन अलैहिम, कोई खौफ नहीं होगा उन पर, वला हुम यहज़नून, ना ही वो गमगीन होंगे। जो मेरी हिदायत पर चला, ना उन पर कोई खौफ होगा और ना ही वो कोई गमगीन होंगे। तो खौफ होता है मुस्तकबिल का और हुज़न गम होता है माजी का। तो चूंकि ये मेरी हिदायत पर चले तो इन्हें माजी का भी कोई गम नहीं है, तो मतलब माजी में अमल इतने अच्छे हों तो फिर मुस्तकबिल का भी खौफ नहीं होता। और इनके बदे मुकाबिल दूसरा ग्रोह कुफार का, वल्लदीन कफरू, और वो लोग जिन्होंने कुफर किया, वकद्दबू, और जुटला दिया, भी आयातिना, हमारी आयात को, उलाइका, तो यही वो लोग हैं, अस्हाबुन्नार, आग वाले, यही वो लोग हैं जो आग वाले, हुम फिया खालिदून, जो उसके अंदर हमेशा हमेशा रहेंगे। तो ये थी मोहतरम सामईन सामियात आयत नंबर 39 तक आदम अलैहिस्सलाम का तज़किरा। अब शुरू होने जा रहे जी बनी इसराइल का तज़किरा, आयत नंबर 40 से लेकर आयत नंबर 123 तक बनी इसराइल का तज़किरा है। बीच में हजरत इब्राहिम अलैहिस्सलाम का तज़किरा आएगा, लेकिन वो बनी इसराइल के ताल्लुक से ही आएगा। बड़ा तफसील है, क्योंकि ये वो लोग हैं यहूद नसारा जिनको हमसे पहले हिदायत दी गई। इसराइल लकब है हजरत याकूब अलैहिस्सलाम का, जो हजरत यूसुफ के वालिद थे, हजरत इसहाक के बेटे, हजरत इब्राहिम के पोते थे हजरत याकूब, उनका लकब है इसराइल। उनके 12 बेटे थे, एक हजरत यूसुफ और 11 उनके भाई। तो ये जो 12 थे ना, ये बनी इसराइल के 12 कबाइल बने। बोले ये 12 बनी इसराइल के 12 कबाइल बने। अल्लाह ने इनके दरमियान बीसियों की तादाद में अंबिया रसूल को भेजा। अल्लाह ने इन पर क्या क्या नेमते की और इनका रवैया कैसा था, इसके बयान के लिए आयत नंबर 40 और बाद की आयत को पढ़िए। या बनी इसराइल, ए इसराइल के बेटो,
ए याकूब अलैहि सलाम के बेटों और फिर आगे उनकी औलादों उनकी नस्लों, उज़कुरू याद करो, नेमती मेरी नेमत को, अल्लती जो अनअम तो अलैकुम मैंने तुम पर इनाम की। ए बनी इसराइल जरा मेरी उस नेमत को याद करो जो मैंने तुम पर इनाम की। वह औफो बियादी और मेरे अहद को पूरा करो, ऊफी बियादी को मैं तुम्हारे अहद को पूरा करूंगा। जो वादा तुमने मेरे साथ किया तुम वो पूरा करो, जो वादा मैं तुम्हारे साथ किया मैं वो पूरा करूंगा। वह इया फरहाबून और सिर्फ मुझी से डरते रहो। वह आमिनू और ईमान लाओ, बीमा उस पर जो अनजल तू मैंने उतारा, जो मैंने उतारा उस पर ईमान लाओ, मतलब जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर उतरा ये किताब कुरान मजीद, इस पर ईमान ले आओ। क्यों? क्योंकि इस किताब की एक खासियत है कि मुसद्दिकल लिमा मअकुम, तस्दीक करने वाली है उसकी जो तुम्हारे पास है। मतलब ये किताब कोई तौरात और इंजील को रद्द नहीं करती, ये कहती है वो भी आसमानी किताबें थी, अल्लाह की तरफ से नाजिल करता थी, हाँ बाद के लोगों में इन्होंने तहरीफ कर ली जिसका तस्करा आगे आ रहा है। वला तकूनू और ना तुम हो जाओ, अब वाला काफी ने भी सबसे पहले इसका इनकार करने वाले। वला तश्तरू और ना तुम बेचो भी आयाती मेरी आयात को, समन कलीला थोड़े दामों, ये चंद दामों में मेरी आयात को ना बेचो, दुनिया के थोड़े थोड़े फायदे की वजह से मेरी शरीयत में तब्दीलियां ना करते फिरो। वा फतकून और मुझी से डरते रहो। वला तलबिसुल हक बिल बातिली और हक को बातिल के साथ खल्त मल्त ना करो। वह तक तुम हक्का और तुम हक को छुपाते हो। वह अन तुम तालमून और तुम जानते हो, जानते बूझते तुम हक बात को छुपा लेते हो। ये तुम्हारा कैसा रवैया है जी, जानते बूझते तुम हक बात को छुपा लेते हो। वह अकीम उस्सलाता और नमाज को कायम करो। वह आत उस जकाता और जकात को दो। वरकईन और रुकू करने वालों के साथ रुकू करो। तो नमाज जकात और जमात से नमाज अदा करना, रुकू करने वालों के साथ रुकू करना। अतमुरूना सबिल बिर, क्या तुम हुक्म देते हो लोगों को नेकी का। वतन सऊना अनफुसकुम और तुम अपने आप को भूल जाते हो। लोगों को तो बड़ा नेकी का हुक्म देते हो और अपने आप को भूल जाते हो, खुद अमल नहीं करते। वह अन तुम तत्लून अल किताबा, हालांकि तुम खुद किताब की तिलावत करते हो। अफला ताकिलून, तो क्या तुम अकल नहीं रखते, क्या तुम में अकल नहीं है, दूसरों को दावत देते हो खुद भूल जाते हो। अल्लाह, ये जो थे ना यहूद, खासकर मदीना में रहने वाले, मदीना में जो ओस और खजरत के दो कबाइल थे, यहूद के तीन कबाइल थे, बनु कैनुका, बनु नजीर, बनु कुरैदा। ये यहूद के तीन कबाइल ओस और खजरत के दो कबीलों से ये कहा करते, जिनमें अक्सर शिर्क था, उनसे ये कहा करते थे कि जब आखिरी नबी आएगा ना तो हम उस आखिरी नबी के साथ मिलकर तुम्हारे साथ जंग करेंगे और हम गालिब आएंगे क्योंकि वो आखिरी नबी गालिब आएगा। इनके पास इल्म था, सब कुछ था, दूसरों को बताया भी करते थे, लेकिन जब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए तो सबसे पहले ये थे जो जानने वाले थे और इन्होंने नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार कर दिया। समझा गया इन्होंने क्या किया, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इनकार कर दिया। तो अल्लाह ने फरमाया वस्तईनू बिस्सब्री वस्सला, तुम मदद तलब करो सबर और नमाज के जरिए, सबर और नमाज के साथ तुम मदद तलब करो। वह इन्नहा लकबीरतुन और बेशक ये नमाज अलबत्ता बड़ी है, इल्ला सिवाय अलल खाशईन, डरने वालों के। हाँ, जो अल्लाह से डरने वाले हैं ना उनके लिए ये नमाज बड़ी नहीं है, उनके लिए ये बड़ी आसान है, नमाज बड़े खुशू से पढ़ते हैं, बड़ी आजी से। लेकिन जिनके दिलों में अल्लाह का डर नहीं है, अल्लाह के लिए खुशू खुद नहीं है, ये नमाज उन पर बड़ी बड़ा बोझ है। अच्छा, वो कौन है अल्लाह से डरने वाले, अल्लज़ीन यज़ुन्नून, जो लोग गुमान करते हैं, अन्नहुम मुलाकू रब्बिहिम, ये कि वो अपने रब से मिलने वाले हैं, वह अन्नहुम इलैहि राजिऊन और ये कि वो उसी अल्लाह की तरफ लौटने वाले हैं। जो लोग, जिन लोगों को ये यकीन है, यहां जन गुमान यकीन के माने में, मतलब उन्हें यकीन है कि एक ना एक दिन वो अपने रब से मिलेंगे और अपने रब की तरफ ही वो लौटने वाले हैं। या बनी इसराइल, ए बनी इसराइल, ए इसराइल के बेटो, उज़कुरु निअमती अल्लती अनअमतु अलैकुम, मेरी उस नेमत को याद करो जो मैंने तुम पर इनाम की।
وَأَنِّي فَضَّلْتُكُمْ عَلَى الْعَالَمِينَ, اور یہ کہ میں نے تمہیں فضیلت دی تمام جہانوں پر. مطلب امت محمدیہ سے پہلے بنی اسرائیل کو اس روئے زمین پر تمام اقوام عالم پر فضیلت حاصل تھی, ہدایت ان کے پاس تھی, انبیاء رسول ان کے درمیان تھے. وَتَّقُوا يَوْمًا, اور اس دن سے ڈرو. کس دن سے؟ قیامت کے دن سے. اللہ نے کیا اس کی صفت بیان کی؟ لا تجزی نفس عن نفس شیئا, کوئی جان کسی کو کوئی فائدہ نہیں دے گی. لا تجزی نہیں فائدہ دے گی, نفس عن کوئی جان, عن نفس کسی جان کو, شیئن کچھ بھی. اچھا دوسری خاصیت اس دن کی, ولا یقبل منها شفاعت, اس سے شفاعت کو بھی نہیں لیا جائے گا, مطلب کوئی سفارش وغیرہ کام نہیں آئے گی. نمبر تین, ولا یؤخذ منها عدل, کوئی بدلہ وغیرہ بھی نہیں لیا جائے گا کہ مطلب اس کے بدلے میں یہ دے کر چھوٹ انسان چھوٹ جائے. ولا هم ينصرون, اور ان کی مدد بھی نہیں کی جائے گی, کوئی اللہ کے علاوہ اس دن مدد بھی نہیں کر سکے گا. صفحہ نمبر 7 آیت نمبر 49 سے 57 تک, 49 سے 57 تک کی آیات, اللہ نے مزید بنی اسرائیل کو اپنی کچھ نعمتیں یاد کروائی. فرمایا وَإِذْ نَجَّيْنَاكُمْ, اور جب ہم نے تمہیں نجات دی, مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ, فرعون کی آل سے. کیوں جی فرعون کی آل کیا کرتے تھے؟ يَسُومُونَكُمْ, وہ چکھاتے تھے تمہیں, سوء العذاب, برا عذاب, وہ تمہیں برا عذاب چکھاتے تھے. يُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ, وہ تمہارے بیٹوں کو ذبح کرتے تھے. وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ, اور تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑتے تھے. وہی جو فرعون کو بعض نجومیوں نے یہ کہہ دیا تھا کہ ایک بچہ پیدا ہوگا جو تمہاری سلطنت کے خاتمے کا باعث بنے گا, تو اس نے کہا سارے بچے جو جو پیدا ہو رہے ہیں انہیں قتل کروا دو. تو وہ آل فرعون کیا کرتے تھے؟ تمہارے بیٹوں کو ذبح کر دیا کرتے تھے اور تمہاری عورتوں کو زندہ چھوڑ دیتے تھے. وفی ذالکم بلاء من ربکم عظیم, بلاء کا لفظی مطلب ہوتا ہے آزمائش. وفی ذالکم, اور اس میں بلاء آزمائش تھی, من ربکم, تمہارے رب کی طرف سے, عظیم بہت بڑی, بہت بڑی آزمائش تھی اس میں تمہارے رب کی طرف سے. اللہ نے ایک اور اپنا انعام یاد کروایا, اور وہ کیا انعام تھا؟ وہ اسی سے تعلق رکھتا ہے, قوم آل فرعون سے نجات. وَإِذْ فَرَقْنَا بِكُمُ الْبَحْرَ, اور جب ہم نے پھاڑ دیا تمہارے لیے سمندر کو, سمندر کو دو حصوں میں تقسیم کر دیا. فَأَنْجَيْنَاكُمْ, پس ہم نے تمہیں نجات دی. وَأَغْرَقْنَا آلَ فِرْعَوْنَ, اور آلِ فرعون کو ہم نے غرق کیا. وَأَنْتُمْ تَنْظُرُونَ, اور تم دیکھ رہے تھے, تمہاری آنکھوں کے سامنے یہ ہوا تھا کہ آلِ فرعون غرق ہوئی اور اللہ نے تمہیں نجات دی. اللہ نے ایک اور انعام یاد کروایا, وَإِذْ وَعَدْنَا مُوسَى, اور جب ہم نے وعدہ کیا موسیٰ علیہ السلام سے, کس چیز کا وعدہ کیا جی؟ 40 لیلہ, 40 راتوں کا. جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام سے 40 راتوں کا وعدہ کیا, ثم اتخذتم العجلہ, پھر تم نے بچھڑے کو پکڑ لیا معبود. پھر تم نے, اتخذتم کا مطلب ہے تم نے پکڑ لیا, العجلہ بچھڑے کو, کیا مطلب پکڑ لیا؟ مطلب اس کو تم نے معبود بنا لیا. من بعد, اس کے بعد, وانتم ظالمون, اور تم ظلم کرنے والے تھے. ثم عفونا عنکم, پھر ہم نے تمہیں معاف کیا. من بعد ذالک, اس کے بعد, لعلکم تشکرون, تاکہ تم شکر کرو. وَإِذْ آتَيْنَا مُوسَى الْكِتَابَ, اور جب ہم نے موسیٰ علیہ السلام کو کتاب دی, والفرقان, اور فرقان دی. کتاب کی ہی صفت ہے فرقان, قرآن مجید کی بھی صفت ہے فرقان, کیونکہ یہ بھی حق و باطل میں فرق کرنے والی ہے. تو اپنے دور کے اندر ہر آسمانی کتاب فرقان ہوتی ہے, وہ حق و باطل میں فرق کرنے والی ہوتی ہے. لعلکم تہتدون, تاکہ تم ہدایت پاؤ, ان کو کتاب دی تھی تاکہ تم ہدایت پاؤ بنی اسرائیل. تو یاد رکھیے گا, بنی اسرائیل کا اتنا تفصیلی تذکرہ ہماری کتاب کے اندر, ایک اس میں اللہ کی حکمت یہ بھی دکھائی دیتی ہے کہ کہیں ہمارے امت محمدیہ کے اندر بھی کہیں وہ صفات یا وہ برائیاں نہ آ جائیں جو بنی اسرائیل کے اندر تھے, وہ ہلاک ہوئے, تو کہیں ایسا نہ ہو کہ امت محمدیہ کے لوگ بھی ہلاک ہونا شروع ہو جائے. وَإِذْ قَالَ مُوسَى, اور جب موسیٰ علیہ السلام نے کہا لِقَوْمِ, اپنی قوم سے, يَا قَوْمِ, اے میری قوم, اِنَّكُمْ ظَلَمْتُمْ أَنفُسَكُمْ, بے شک تم نے اپنے آپ پر ظلم کیا.
क्या जुल्म था जी? बित्तिखादिकुमुल इजला, बछड़े को माबूद बनाकर तुमने अपने ऊपर जुल्म किया। अब क्या करना है? फतूबू इला बारीकुम, अपने पैदा करने वाले की तरफ रुजू करो। तोबा का लफ्ज़ी मतलब होता है रुजू करना। फक्तुलू अनफुसकुम, अपने आप को कत्ल करो। हुआ इस तरह कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब कोहे तूर पर गए 40 दिनों के लिए अल्लाह से उस वादे को पूरा करने, तो बनी इसराइल ने उनकी गैर मौजूदगी में एक बछड़े की इबादत करना शुरू कर दी। सामरी जादूगर था, उसके किसी जादू की वजह से बछड़े के अंदर से कोई आवाज आने लगी। एक सोने का बछड़ा बनाया गया या किसी भी देहात का बछड़ा तैयार किया गया, गाय का जो बच्चा था उसके अंदर से आवाज आने लगी। तो बनी इसराइल जो है वो ये कहने लगे कि देखो ये है हमारा माबूद, नाउज बिल्लाही मिन ज़ालिक, और उन्होंने उसकी इबादत करना शुरू कर दी। मतलब आज अगर हमारे पड़ोस के अंदर या अक्सर लोग हमारे साथ इंडिया से हैं, अगर वहां पर गाय की या बछड़े की या उनकी इबादत होती है, तो बनी इसराइल के अंदर भी इस तरह का शिर्क गुजर चुका है कि अल्लाह की मखलूकात में से एक मखलूक जिससे इंसान हजार हा दर्जे बेहतर है, उस मखलूक की इबादत की जाने लगी, और वो गाय है जो कि गैर आकिल है, अकलमंद भी नहीं, उसकी इबादत की जाने लगी। अल्लाह अकबर। तो जब उन्होंने बछड़े की इबादत शुरू कर दी, फिर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम जब वापिस आए, उनको एहसास दिलाया उनके शिर्क का, अल्लाह ने फरमाया इनका अब अगर ये रुजू करना चाहते हैं, तोबा करना चाहते हैं, तो इनकी तोबा की कबूलियत की एक सूरत है कि एक दूसरे को कत्ल करें। रात के अंधेरे में अपने खेमों से निकलें और एक दूसरे को कत्ल करें जिस जिसने शिर्क किया, तब जाकर उनकी तोबा कबूल होगी। अल्लाह देखिए कितनी शदीद सख्त तोबा थी बनी इसराइल के लिए, और हमें अल्लाह का शुक्र अदा करना चाहिए कि हमारे लिए तोबा कितनी आसान है कि गुनाहों में लिपटा इंसान एक मरतबा अल्लाह के सामने रोए गिड़गिड़ाए, अल्लाह उसकी तोबा को कबूल करते। शर्त यह है कि उस काम को छोड़ें, आइंदा ना करने का पुख्ता अजम करें और उस पर शर्मिंदा हो, और अगर उसका ताल्लुक अल्लाह के बंदों में से है तो उसको वापिस करें, अल्लाह तोबा कबूल कर। अल्लाह फरमाया ज़ालिकुम खैरुल लकुम, ये तुम्हारे लिए बेहतर है, इंद बारीकुम तुम्हारे पैदा करने वाले के यहां, फताब अलैकुम वो तुम्हारी तोबा को कबूल करेगा, इन्नहु हुवत तव्वाबुर रहीम बेशक वो तोबा कबूल करने वाला रहम करने वाला है। वा इज कुलतुम, और जब तुमने कहा या मूसा, ए मूसा, एक और बनी इसराइल की गुस्ताखी सुनिए, जब तुमने कहा ए मूसा लन नुमिन लका, हरगिज हम आप पर ईमान नहीं लाएंगे, हत्ता नरल्लाह जहरतन, यहां तक कि हम अल्लाह को खुल्लम खुल्ला ना देख लें, ए मूसा जब तक कि हम अल्लाह को ना देख लेना अपनी आंखों के सामने वाजे, हम आप पर ईमान नहीं लाएंगे। अब ऐसा मुतालबा किया, फिर अल्लाह का अजाब उन पर आ गया, फअखदत को मुसाइका, पकड़ लिया तुम्हें साइका, जो आप सवाई किसकी जमा पढ़ चुके हैं तीसरे सफे में, तुम्हें पकड़ लिया आसमानी बिजली में, वह अंतुम तंजुरून, और तुम देख रहे थे, बोले तुम देख रहे थे, तुम्हें आसमानी बिजली ने आ लिया, तुम बाथनाकुम फिर हमने तुम्हें उठाया, बोले फिर हमने तुम्हें उठाया, मिम बादी मौतिकुम तुम्हारी मौत के बाद, मरने के बाद फिर दोबारा तुम्हें हमने जिंदा किया, लअल्लकुम तशकुरून ताकि तुम शुक्र करो। मजीद अल्लाह ने क्या इनाम किए जी, वज़ल्लना अलैकुमुल गमामा, वज़ल्लना और हमने साया किया, अलैकुम तुम पर, अल गमामा बादलों का, हमने तुम पर बादलों का साया किया, व अनज़ल्ना अलैकुमुल मन्ना वस्सलवा, और हमने तुम पर मनो सलवा उतारा, कुलू मिन तय्यिबाति मा रज़क़नाकुम, खाओ उसमें से उन पाकीजा चीजों में से जो हमने तुम्हें रिस्क दी, वमा ज़लमूना और उन्होंने हम पर जुल्म नहीं किया था, वलकिन कानू अनफुसहुम यज़लिमून वो तो अपने आप पर जुल्म करते थे, मतलब ये काम करके उन्होंने कोई अल्लाह पर तो जुल्म नहीं किया, वो तो अपने आप पर ही जुल्म करने लगे। वइज़ कुलना और जब हमने कहा उदखुलू हादिल करियता दाखिल हो जाओ इस बस्ती में, फकुलू मिनहा
खाओ इस बस्ती से है तुम जहां से तुम चाहो रगदन वाफर मिकदार में वद खुलुल बाबा और दाखिल हो जाओ दरवाजे में सुजदा सजदे की हालत में वकूलू और तुम कहो हिततुन हिततुन एक लफ्ज है जिसका मतलब है ए अल्लाह इग्फिर इग्फिर का मतलब है बख्श दे ए अल्लाह हमें बख्श दे तुम ही कहो ए अल्लाह हमें बख्श दे तो क्या होगा नग्फिर लकुम खताय्याकुम हम तुम्हारी गलतियों को बख्श देंगे बोले हम तुम्हारी खताओं को तुम्हारी गलतियों को बख्श देंगे अल्लाह ने बनी इसराइल को यह हुक्म दिया था कि तुमने जब उस बस्ती में दाखिल होना है जिसमें दाखिले का तुमने सवाल किया तो तुमने हिततुन कहते हुए दाखिल होना है मतलब है अल्लाह हमें बख्श दे तो अल्लाह ने फरमाया अगर तुम ऐसे कहोगे तो हम तुम्हें बख्श देंगे वसनजीदुल मुहसिनीन और एहसान करने वालों को हम और ज्यादा देंगे तो क्या बनी इसराइल ने इस पर अमल किया कि उन्होंने ऐसे ही किया अल्लाह से बख्शीश की दुआ मांगी नहीं فبدل الذين ظلموا ظالموں نے بدل ڈالا قولا بات کو غیر الذي قيل لهم علاوہ اس کے جو ان کے لیے کہی گئی تھی جو ان سے کہا گیا تھا نا انہوں نے اس کے اپوزٹ کیا مطلب تفاسیر کے اندر آتے ہیں انہوں نے ہتا تم نہیں کہا بلکہ وہ کہنا شروع ہو گئے ہنتا ہنتا کہتے ہیں گندم کو نعوذ باللہ وہ ہتا تم کی جمع ہنتا تم کہنا شروع ہو तो आ से पहले नून का इजाफा कर दिया हिंद तो और ये उनका शरीयत इस्लामिया से और हजरत मूसा अलैहि सलाम के अहकाम से एक मजाक उड़ाना था कि उन्होंने ऐसी बातें करना शुरू कर दी तो अल्लाह ने फरमाया फअंजलना अलल्लज़ीना ज़लमू हमने जालिमों पर उतारा रिज़न अज़ाब मिन समाई आसमान से बा यहां किस माना में है जरा चैट में बताइए बा का क्या माना है हमने जालिमों पर आसमान से अजाब उतारा बिमा कानू यफसुकून मैंने सबक के शुरू में बताया था ना बा जब सजा आएगी और उसके बाद बा आएगा तो बा किस माना में होगा जी बा होगा माशाल्लाह जो बा दुरुस्त आ रहे हैं अब्दुलरहमान परवेज हैं और शाहीन शेख है दुर्र शहवार है माशाल्लाह तीनों के जो आबाद सबसे पहले दुरुस्त आए और उसके बाद 40 के करीब जो आबाद माशाल्लाह दुरुस्त मौसूल हुए और हो रहे हैं बा यहां सबब के माना में है हमने जालिमों पर अजाब उतारा आसमान से बसबब उसके जो वो गुनाह किया करते थे मतलब ये अजाब उनके गुनाहों का सबब था एक और अल्लाह ने बनी इसराइल पर इनाम याद करवाया वस्तस्का मूसा और जब मूसा अलैहिस्सलाम ने तलब किया पानी इस्तिस्का कहते हैं पानी का तलब करना बारिश का तलब करना जब मूसा अलैहि सलाम ने पानी तलब किया ले कौम ही अपनी कौम के लिए फकुलना तो हमने कहा इद्रिब ए मूसा मारो बी असाकल हजर अपनी असा को मारो पत्थर पर हजर पत्थर और उसकी जमा हिजारा पड़ कर आए फन फजरत फूट पड़े मिनहु उस पत्थर से इत्नता अशरत आईना 12 चश्मे उस पत्थर से 12 चश्मे फूट पड़े कद आलिमा तहकीक जान लिया कुल्लू नासिन तमाम लोगों ने मशरबहुम अपने पानी पीने की जगह को मतलब बनी इसराइल 12 कबीले थे चुके याकूब अलैहिस्सलाम के 12 बेटे थे हजरत यूसुफ और उनके 11 भाई तो ये 12 कबाइल बने तो अल्लाह ने हर कबीले का अलग चश्मा मतलब 12 चश्मे जारी कर दिए पत्थर से और हर किसी ने अपने पानी पीने की जगह को पहचान लिया जान लिया अल्लाह ने फरमाया कुलू वशरबू खाओ पियो मिर रिज़्किल्लाह अल्लाह के रिज़्क से वला तअसौ फिल अर्ज़ मुफ़सिदीन और जमीन में फसाद फैलाते हुए ना फिरो जमीन में फसाद की नियत से ना फिरो खाओ पियो लेकिन जमीन में फसाद की नियत से ना फिरो वइज़ कुल्तुम और जब तुमने कहा या मूसा ए मूसा लन नस्बिरा हरगिज़ हम सब्र नहीं करेंगे अला तआमि वाहिदिन खाने पर एक खाने पर तो हम सबर नहीं कर सकते फदउ लना रब्बका तो अपने रब से हमारे लिए दुआ कीजिए युखरिज लना कि वो निकाले हमारे लिए क्या निकाले मिम्मा तुम्बितुल अर्द उससे जो जमीन उगाती है ना उससे अल्लाह हमारे लिए निकाले तो बनी इसराइल की यानी हद दर्जे की बेरगबती देखिए खुद अल्लाह से दुआ नहीं कर रहे
मनो सलवा खा खा के, जब वो मतलब इतना अच्छा खाना उनको अल्लाह की तरफ से दिया गया, परिंदे थे और एक शहद की तरह का रिज़्क था, और वो सुबह उठते तो आगे उनका मौजूद होता था। लेकिन हजरत मूसा से कहने लगे, मूसा लन नस्बिर अला तआमिन वाहिदिन, ये एक खाने पर नहीं हम सबर कर सकते, अपने रब से दुआ करो। ये नहीं कहा हमारे रब से दुआ करो या हम अपने रब से दुआ करते हैं, मूसा अपने रब से दुआ करो। नाउज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक, युख्रिज लना मिम्मा तुम्बितुल अर्द, हमारे लिए वो निकाले जो जमीन उगाती है, जो जमीन उगाती है ना वो हमारे लिए आपका रब निकाले। मिम बकलिहा, बकल कहते हैं साग वगैरह, या ये जो सब्जा जमीन की तरकारी साग या इस तरह के जो खाने हैं, वकीफा ककड़ी वगैरह, फूम कहते हैं गंदम को, वफूम यहा और जमीन की गंदम, व अदसिहा और जो जमीन की दालें वगैरह हैं, मसूर की दाल वगैरह, व बसर यहा और जो प्याज वगैरह है। हा, चूंकि अर्द मोनस है तो जमीन की ये जो पैदावार है ना, ये अल्लाह हमारे लिए निकाले। कौल हजरत मूसा ने दुआ तो पहले की, पहले अपनी कौम से कहने लगे, अतस्तब्दिलूना, क्या तुम बदल तलब करते हो, अल्लदी, उसके जो हुआ अदना, बहुत अदना है, ये जो तुम मांग रही हो ना ये तो बहुत अदना है, बहुत कम तर है, बिल्लदी, बदले में उसके हुआ खैर, जो बेहतर है, जो बेहतर है तुम उसके बदले में ये मांग रही हो अल्लाह से, एह भी तू मिसरन, अब अगर तुमने मांग लिया तो चलो फिर किसी शहर में दाखिल हो जाओ। हजरत मूसा अली सलाम अपनी कौम को लेकर सेहरा में थे, और वहां पर अल्लाह मनो सलवा के खाने भी उन्हें देता, उन पर बादलों का साया भी होता, अल्लाह उन्हें नवाज रहे, लेकिन उन्होंने इस पर सब्र नहीं किया। उन्होंने कहा नहीं जी, हमें वो जमीन की पैदावार चाहिए। तो फिर अल्लाह ने कहा ठीक है, जो करीब का शहर है उसमें दाखिल हो जाओ। मिस्र से यहां मुराद इजिप्ट मिस्र नहीं है, बल्कि अरबी जुबान में मिस्र किसी भी शहर के लिए बोला जाता है, तो ये जो करीब का शहर है ना इसमें दाखिल हो जाओ। फइन्न लकुम, तो बेशक तुम्हारे लिए, मा सअलतुम, जो तुमने सवाल किया, जो तुमने सवाल किया ना वहां तुम्हें वो मिलेगा। वह दूरी बता ली मुद्दिल्लतु, और डाल दी गई उन पर जिल्लत, वल मस्कनतु और गुर्बत, मस्कीनी उन पर डाल दी गई, वबाऊ और वो लौटे, बिगदब मिन अल्लाह, अल्लाह के गुस्से के साथ, अल्लाह के गुस्से को लेकर लौटे। जालिका, ये क्यों हुआ, ये इसलिए हुआ, भी अन्नहुम, बासबब के माना में है, बस सबब इसके कि वो जो थे ना हम, वो कानू यकफुरूना, कुफर किया करते थे, भी आयातिला, अल्लाह की आयात का इनकार किया करते थे, व यकतुलून नबीना, और नबियों को कत्ल करते थे, बगैर हक, बगैर हक के, उन्हें अंबिया को कत्ल करने का कोई हक नहीं पहुंचता और वो नबियों को कत्ल किया करते थे। बनी इसराइल के मुख्तलिफ जराइम के अंदर ये जुर्म भी था कि अल्लाह के नबियों को वो कत्ल करते थे। हजरत जकरिया अली सलाम को उन्होंने कत्ल किया, हजरत ईसा अली सलाम को कत्ल करने का इरादा किया। जालिका, ये सब क्यों हुआ, उन पर क्यों जिल्लत को और बसकरत को डाल दिया गया। जालिका, ये सब बीमा बसबब उसके जो उन्होंने नाफरमानी की, वकानु यातदून, और वो जो हद से बढ़ते थे, जो हद से तजावुज करते थे ना, उसके सबब ये हुआ। फिर अल्लाह ने फरमाया इन्नल्लदीना आमनू, बेशक वो लोग जो ईमान लाए, वल्लदीना हादू और वो लोग जो यहूदी हुए, वन नसारा और ईसाई, व साबीना और साबी, तो साबी भी बिल्कुल यहूदो नसारा की तरह एक दीन था, यहूदो नसारा साबी, इनमें से मन आमन बिल्लाही, जो अल्लाह पर ईमान लाए, वल यौमिल आखिर और आखिरत के दिन पर ईमान लाए, वह आमिला सालिहन और उसने नेक आमाल किए, फलहुम अजरहुम इंद रब्बिहिम, तो उनके रब के यहां उनका अजर है, वला खौफुन अलैहिम और उन पर कोई खौफ नहीं होगा, वला हुम यहजनून और ना ही वो गमगीन होंगे, ना उन पर कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे, बोले ना उन पर कोई खौफ होगा और ना वो गमगीन होंगे। अच्छा, अभी साहित्य क्रीमा का ये मतलब कतान नहीं है कि अगर कोई मुसलमान है तो वो भी ठीक है, यहूदी है तो वो भी ठीक है, ईसाई है तो वो भी ठीक है। ये मतलब ये है कि दीन इस्लाम के आ जाने से पहले, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आ जाने से पहले, अगर कोई
शख्स यहूदियत पर था, उसका अल्लाह पर ईमान था और आखिरत के दिन पर ईमान था, तो वो अल्लाह के यहां उसका अजर है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आने से पहले अगर कोई ईसाई था, ईसाइयत में उसका अल्लाह पर आखिरत के दिन पर ईमान था, तो ठीक है, उसका अजर अल्लाह के जिम्मे है। लेकिन आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के आ जाने के बाद यहूदो नसारा का ईमान उनके दीन में रहते हुए काबिल कबूल और या उनके अमाल काबिल कबूल नहीं है। तो अल्लाह ने फरमाया वाइद अखदना मीसाकुम, और जब हमने लिया तुमसे पुख्ता अहद, वरफअना फौकुम अत्तूर, और हमने बुलंद किया तुम्हारे ऊपर तूर पहाड़ को, खुदू पकड़ो, मा आतैनाकुम जो हमने तुम्हें दिया, बिकुव्वतिन कुव्वत से जो हमने तुम्हें दिया उसको कुव्वत से थाम लो, वज़कुरु और याद करो, मा फीही जो इसमें है, लअल्लकुम तत्तकून ताकि तुम अल्लाह से डरो, तुम्हारे दिनों में एक अल्लाह का तक्वा आ जाए। तो हुआ इस तरह था कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बनी इसराइल को तंबीह करने के लिए एक मर्तबा तूर पहाड़ बिल्कुल उनके सरों पर आ गया, ऐसा लगने लगा जैसे अभी उनके ऊपर गिर जाएगा, हालांकि गिरा नहीं था, यह उनके लिए एक तंबीह थी। जब उन्होंने देखा अब अल्लाह का अजाब आने वाला है तो फौरन ईमान ले आए, लेकिन क्या हुआ, फिर वो ईमान पर डटे रहे, बिल्कुल जैसे आज हम अक्सर औकात जब कोई आजमाइश आती है तो अल्लाह के करीब हो जाते हैं, आजमाइश गुजर जाती है तो फिर अल्लाह से दूर। तो ये बनी इसराइल का रवैया था। अल्लाह ने फरमाया सुम्म तवल्लैतुम मिन बादि ज़ालिका, फिर इसके बाद तुम फिर गए, फिर तुम इसके बाद फिर गए, दूर भाग गए। फलौला फ़ज़लुल्लाहि अलैकुम, बस अगर ना होता तुम पर अल्लाह का फजल, व रहमतुहु और अल्लाह की रहमत, लकुंतुम मिनल खासिरीन, तो अलबत्ता तुम हो जाते खसारा पाने वालों में से। अगर तुम पर अल्लाह का फजल और उसकी रहमत ना होती तो तुम खसारा पाने वालों में से हो जाते। लेकिन बनी इसराइल के इस रवैये के बाद उन पर अजाब नहीं आया, अल्लाह ने उन पर फजल करते हुए फिर से उनको एक मरतबा अल्लाह ने मुआफ किया। जी, तो अल्लाह ने फरमाया वलकद अलिमतुमुल लदीना अतदौ मिनकुम फिस्सब्दी, वलकद और अलबत्ता तहकीक, अलिमतुम तुमने जान लिया, अल्लदीना उन लोगों को जिन्होंने एतदौ, एतदौ होता है हद से बढ़ना, जिन्होंने हद से तजावुज की थी उन लोगों को तुमने जान लिया, फिस सब्ती हफ्ते के मामले में, मतलब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने उन्हें हफ्ते वाले दिन जो शिकार करने से मना किया था, तो उन्होंने कहा देखिए अल्लाह ने समुद्र से शिकार करने से मना किया ना, वो जुम्मे की रात को ही, मतलब हफ्ते से पहले रात के टाइम ही मछलियों को किसी दरिया में अलग कर लिया करते और अगले दिन उस दरिया से जाकर शिकार करते और कहते देखिए हम समुद्र से तो नहीं कर रहे। तो अल्लाह ने फरमाया कि तुमने जान लिया उन लोगों को जिन्होंने हफ्ते के बारे में बगावत की थी। फकुलना, तो हमने कहा लहुम उनसे कूनू हो जाओ, किरादतन बंदर, खासीन जलीलो रुस्वा, तुम जलीलो रुस्वा होकर बंदर हो जाओ। अल्लाह की उन पर यह सजा हुई थी। बाद ही कहते हैं कि जी ये जो बंदर हैं ये बनी इसराइल से चले, हालांकि ये बादरुस नहीं है, बंदर उससे पहले भी थे। बनी इसराइल को बतौर सजा के अल्लाह रब्बुल इज्जत ने इस हकीर सी मखलूक में तब्दील कर, फजअलनाहा, तो हमने उसको बनाया, मतलब उनकी ये जो सजा थी, नकालन लिमा बैना यदैया, नकालन का मतलब है इबरत, हमने इसको इबरत बना दिया उसका, लिमा बैना यदैया जो उसके आगे था, वमा खल्फा और जो पीछे, मतलब अगलों और पिछलों के लिए हमने इसको इबरत बना दिया, वमौइदतन लिलमुत्तकीन और मुत्तकीन के लिए नसीहत। तो मुत्तकीन बनी इसराइल के ऐसे वाकयात से नसीहत पकड़ते हैं, मुझे आपको नसीहत पकड़ना चाहिए। और बनी इसराइल पर ये जो अजाबों का तस्करा आ रहा है, इनामात का तस्करा आ रहा है, तो गोया की इस आयत करीमा आयत नंबर 66 में बनी इसराइल के तस्करे की हिकमत बयान हो रही है कि ये असल में जो गुनागार किस्म के लोग हैं, सरकश लोग हैं, बनी इसराइल का तस्करा उनके लिए इबरत है और मुत्तकीन के लिए नसीहत है। मुत्तकीन कहते हैं हम अपने अंदर बनी इसराइल के वो अमाल नहीं आने देंगे जिसकी वजह से अल्लाह के हमारे
हम पर भी वही अजाब ना भेजे जो बनी इसराइल पर आए। अल्लाह अकबर। अब आई जी वो आयत करीमा आपकी आयत नंबर 67 जिस मुनासबत से इस सूरत का नाम सूरतुल बकरा रखा गया है। वइज काला मूसा, और जब कहा मूसा अलैहिस्सलाम ने लि कौम ही अपनी कौम से, पहले एक वाकया सुन लीजिए। बनी इसराइल में एक शख्स था जिसकी औलाद नहीं थी, उसका एक भतीजा उसका वारिस था, बड़ा मालदार था। भतीजे के दिल में लालच आई, उसने अपने चचा को कत्ल कर दिया और कत्ल करने के बाद किसी तीसरे शख्स के दरवाजे पर उसकी लाश को छोड़ दिया। सुबह हुई तो लोग आपस में झगड़ने लगे कि किसने कत्ल किया। अल्लाह रब्बुल इज्जत की तरफ से मूसा अलैहिस्सलाम को यह हुक्म दिया गया कि एक गाय को जिबा करो। जिबा करने के बाद उसके जिस्म का एक टुकड़ा, गोश्त का एक टुकड़ा जो मुर्दा शख्स है उसके जिस्म पर मारो, वो उठ खड़ा होगा और वो बताएगा उसे किसने कत्ल किया। अब जब ये वाकया हुआ तो मूसा अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम से कहा इन अल्लाह यअमुरकुम, बेशक अल्लाह तुम्हें हुक्म दे रहे अंतत बहु बकरा कि तुम एक गाय को जिबा करो। कालू, लोगों ने कहा अततखिदुना हुजुआ, ए मूसा क्या हमारे साथ मजाक कर रहे हैं। काला, मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा आऊदु बिल्ला, मैं अल्लाह की पनाह में आता हूं, अन अकूना मिनल जाहिलीन, के मैं जाहिलों में से हो जाऊं। मैं मजाक करके क्या जाहिलों में से हो जाऊं कि मैं ऐसा मजाक करूं, अल्लाह कह रहे हैं। तो नाउज बिल्ला, ये इन हद दर्जे की जहालत है कि अल्लाह की तरफ किसी बात को मंसूब करना। कालू, लोगों ने कहा उदउ लना रब्बका, फिर देखिए उनकी बेरगबती, अपने रब से दुआ करें। युबय्यिन लना मा ही, के वो हमारे लिए वाजे कर दे कि वो क्या है, ये गाय क्या मतलब कैसी हो। काला, हजरत मूसा अलैहिस्सलाम फरमाने लगे इन्नहु यकूल, बेशक अल्लाह फरमाता है। काला का फेल मुदारे है यकूलु, बेशक अल्लाह फरमाता है इन्नहा बकरतु, बेशक वो गाय हो। ला फारिदुन, बड़ी उम्र की ना हो, वला बिकरुन, और बिल्कुल नौजवान भी ना हो। आवानुम बैना दालिका, दरमियानी उम्र की हो, ना बहुत बूढ़ी हो ना बहुत छोटी हो, बल्कि दरमियानी उम्र की गाय। फफअलू, कर गुजरो मा तुमरून, जो तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है, जो तुम्हें हुक्म दिया जा रहा है वो कर गुजरो। कालू, लोगों ने कहा उदउ लना रब्बका, दुआ कीजिए हमारे लिए अपने रब से। युबय्यिन लना, कि वो अल्लाह हमारे लिए वाजे कर दे। मा लौनुहा, के इस गाय का रंग कैसा हो। जरा अल्लाह से दुआ करें कि अल्लाह हमारे लिए वाजे कर दे कि इस गाय का रंग कैसा हो। चलिए, पहला सवाल आया उम्र के बारे में, दूसरा सवाल उन्होंने कर दिया रंग के बारे में। कौल, हजरत मूसा अलैहि सलाम ने फरमाया इन्नहु यकूल, अल्लाह फरमाता है इन्नहा बकरतुन, कि बेशक ये गाय हो सफरा जर्द कलर की। फाकिउल लौनुहा तसुर्रुन नाज़िरीन, चमकदार कलर की हो। फाकिउल लौनुहा, बड़ा चमकीला उसका कलर हो, रंग हो, लौन कलर को कहते हैं। तसुर्रुन नाज़िरीन, देखने वालों को खुश कर दे, जो उस गाय को देखे ना वो खुश हो जाए। अच्छा जी, क्या वो उन्होंने गाय ज़िबा कर दी, नहीं, मजीद एक सवाल कर दिया, तीसरा सवाल। कहने लगे उदउ लना रब्बका, अपने रब से जरा दुआ करें, पुकारे अपने रब को। युबय्यिन लना, के वो हमारे लिए वाजे करे। मा ही, के ये गाय कैसी हो। इन्नल बकरा तशाबह अलैना, ये गाय तो हम पर मुश्तबे हो गई है, पता ही नहीं चारा कैसी हो। वह इन्ना, और बेशक हम इंशाअल्लाहु, अगर अल्लाह ने चाहा, ला मुहतदून, अलबत्ता हिदायत पाने वाले हैं। चले, तीसरी मर्तबा जो उन्होंने ना कुछ सही बात की कि बस अनकरीब हम हिदायत पा जाएंगे, मतलब गाय के मामले में दुरुस्तगी को पहुंच जाएंगे इंशाअल्लाह। हजरत मूसा अलैहिस्सलाम ने फरमाया इन्नहु यकूल, बेशक वो अल्लाह फरमाता है इन्नहा बकरतुन, बेशक वो गाय हो। ला गलूलुन तुसीरुल अर्द,
जमीन में हल जोतने वाली ना हो। कदीम जमाने में भी खेतों में हल जोतने के लिए गाय से काम लिए जाते, तो वो खेतों में हल जोतने वाली गाय ना हो। वला तस्किल हरसा, और खेती को पानी पिलाने वाली भी ना हो। वो कुएं से पानी निकालने के लिए कदीम जमाने में गाय का इस्तेमाल होता, तो वो कुएं से पानी निकालने वाली भी ना हो। मुसल्लमतुन, सही सलामत हो। ला शिया तफीहा, उसमें कोई दाग ना हो, कोई दाग ना हो उसमें। कालू, लोगों ने कहा, अल आन जित बिल हक, ए मूसा अब आप सही बात लेकर आए हैं। नाउज बिल्लाह मिन जाले, गोया कि उनके इन अल्फाज के अंदर भी एहानत थी, कि मतलब इससे पहले जो मूसा अलैहि सलाम ने उन्हें दो हुक्म दिए वो क्या थे, कहने लगे मूसा अब आपने सही बात की है। नाउज बिल्लाह मिन जाले, फदबहुहा, उन्होंने उसको जिबा किया। वमा कादू यफालून, और वो लगता नहीं था कि जिबा करेंगे। वमा कादू, और नहीं थे वो करीब के यफालून वो ये करते, लगता नहीं था वे करेंगे, लेकिन उन्होंने जिबा किया। तो अल्लाह उसी एहसान को याद करवा रहा है कि वा इज कतल तुम नफसन, और जब तुमने कत्ल किया एक नफ्स को, फद्दारअतुम फीहा, तुम उसमें झगड़ने लगे, इख्तलाफ करने लगे। वल्लाहु, और अल्लाह, मुखरिजुन, निकालने वाला था। मा कुंतुम तक्तुम, जो तुम छुपा रहे थे, जो तुम छुपा रहे थे अल्लाह उसको जाहिर करने वाला था। फकुलना, तो हमने कहा, इद्रिबूहु बिबादिहा, इसके बाज को बाज पर मारो, मतलब इस गाय के बाज टुकड़े को उस मुर्दा पर जो फोत हो चुका है उस पर मारो। तो ये जो सारा वाकया था ना, देखिए इसके अंदर जो मुख्तलिफ तरह की इबरतें हैं ना, एक तो पहली इबरत ये थी कि बनी इसराइल बछड़े की इबादत कर चुके थे, अब उन्हें गाय के जिबा करने का हुक्म दिया गया, गोया कि उनके दिलों से ये गाय की अजमत निकाली जाए कि ये एक मखलूक है, देखो जिबा हो रही है, ये इला माबूद नहीं हो सकती। तो पहले तो ये नफी हो गई, जो कि आज भी हम किसी को दीन इस्लाम की तरफ दावत देने के लिए बयान कर सकते, कि दुनिया के अंदर लाखों करोड़ों की तादाद के अंदर देखिए ये गायें जिबा होती हैं, ये माबूद कैसे हो सकते हैं। और दूसरी इसके अंदर जो मेरे और आपके लिए मौईदा सबक था वो ये कि अल्लाह कयामत के दिन मुर्दों को भी ऐसे ही जिंदा करेगा जैसे अल्लाह ने उस शख्स को जिंदा किया, उसने जिंदा होकर बताया कि उसके सके भतीजे ने उसको कत्ल किया था और वह फिर दोबारा मर गया। अल्लाह ने फरमाया, कदालिक युही अल्लाहुल मौता, इसी तरह अल्लाह मुर्दों को जिंदा करेगा। वा युरीकुम, और अल्लाह तुम्हें दिखाता है, आयाती, अपनी निशानियां, लअल्लकुम ताकिलून, ताकि तुम अक्ल रखो, वो अल्लाह तुम्हें तुम्हारी तुम्हें निशानियां दिखाता है ताकि तुम अक्ल करो। फिर क्या हुआ, क्या इसके बाद बनी इसराइल के दिन नरम पड़ गए? नहीं। सुम्मा, फिर कसद कुलूबुकुम, तुम्हारे दिल सख्त हो गए। मिन बादि दालिका, इसके बाद, फही अकल हिजारा, और वो दिल पत्थर की तरह हो गए, औ अशद कसवा, या पत्थर से भी ज्यादा सख्त। फरमाया, वइन्ना मिनल हिजारती, और पत्थरों में से भी बाज, लमा यतफज्जरु मिनहु अनहार, जिनसे नहरें फूट पड़ती हैं, पत्थरों में से बाज ऐसे होते हैं जिनसे नहरें फूट पड़ती हैं। फजर का मतलब होता है फूटना, यतफज्जरु, फूट पड़ती है, मिनहु से, यानी पत्थर से, अल अनहारु, नहरें, वह इन मिनहा, और बेशक उन पत्थरों में से बाज, मिन यहां बाज के माने में, लमा या शक्का को, अलबत्ता जो फट पड़ते हैं, फयखरुजु मिनहुल मा, और उनसे पानी बह पड़ता है, मतलब पत्थर सख्त है लेकिन उनके अंदर इतनी नरमी होती है कि कभी उनसे नहरें और पानी के चश्मे फूट पड़ते हैं। तो ये तुम इंसान कितने सख्त दिल वाले, उन पत्थरों से भी ज्यादा। फरमाया, वाइन मिनहा, और बेशक उन पत्थरों में से बाज, लमा यह भी तो मिन खशियतिल्लाह, जो अल्लाह के डर से गिर पड़ते हैं। वमल्लाहु, और नहीं है अल्लाह, बेगाफिलिन, गाफिल, अम्मा तअमलून, उससे जो तुम अमल करते हो, जो तुम अमल करते हो ना, अल्लाह उससे गाफिल नहीं है। अफतत्मऊना, क्या तुम ये तमा रखते हो, अन युमिनू लकुम, ये के ईमान लाएगा तुम्हारे लिए, मतलब ये अहले ईमान को खिताब है,
सहाबाए किराम ये कहा करते थे कि देखें यहूद और नसारा को इल्म है कि नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सच्चे हैं, तो गोया ये उनसे कहा जा रहा है कि क्या तुम ये तमा रखते हो, तुम्हारी ये तमन्ना है कि ये यहूद ईमान लाएंगे, अयुमिनुलकुम के तुम्हारे लिए दीन इस्लाम पर ईमान लाएंगे। वक़द कान फरीकुन, और तहकीक था एक ग्रोह मिनहुम उनमें से, उन का तो एक ग्रोह ऐसा था, मतलब बनी इसराइल का यहूदों में सारा का एक ग्रोह ऐसा था, यस्मऊन कलाम अल्लाह, जो अल्लाह के कलाम को सुनता, सुम युहर्रिफूनहू, फिर उसमें तहरीफ करता, उसको बदल डालता, मिन बादी मा अकलू, उसको समझने के बाद, वहुम यालमून, और वो जानते थे, इल्म रखने और समझने के बाद अल्लाह के कलाम के अंदर तब्दीलियां करने लगती। वाइदा लकुल्लदीना आमनू, जब वो ईमान वालों से मिलते, मतलब यहूद जब ईमान वालों से मुलाकात करते, कालू कहते आमन्ना, हम ईमान ले आए, मतलब उन्हें कोई अहले ईमान में से कहता ना, देखिए ये आखिरी नबी है, सच्चे हैं, ईमान ले आओ, तो कहते जी हम तो ईमान ले आए हैं। वाइदा खला बादुहुम इला बादिन, जब बाज बाज से अलग होते, कालू, तो वो कहते अतुहद्दिसूनहुम, क्या तुम उन मुसलमानों को बता रहे हो, बिमा फतह अल्लाहु अलैकुम, जो अल्लाह ने तुम पर चीजें खोली हैं, मतलब अगर तुम्हें ये पता है कि ये सच्चे हैं, आखिरी नबी हैं, अगर तुम्हें अपनी किताबों से ये पता चल चुका है, अल्लाह ने तुम्हें इल्म दिया, तो मुसलमानों को क्यों बता रहे हो? आपस में एक दूसरे को तंबीह करते, मलामत करते कि मुसलमानों को ऐसी बातें क्यों बता रहे हो, लियुहाज्जुकुम बिही इंदा रब्बिकुम, ताकि वो कल कयामत के दिन इसको हुज्जत पेश करें अपने रब के यहां, लियुहाज्जुकुम, ताकि वो बतौर हुज्जत पेश करें कुम तुम्हारे खिलाफ, बिही इस चीज को कि अल्लाह यहूद और नसारा जानते थे, इंदा रब्बिकुम तुम्हारे रब के यहां। अल्लाहु अकबर, किस कदर हट धर्म है ये यहूद, देखिए अफला ताकिलून, क्या तुम अकल नहीं रखते? तो देखिए इन्हें इतनी भी अकल नहीं है यहूद को कि चले अगर चले मुसलमान, अगर तुम्हें या मुसलमानों के सामने तुम नहीं भी इकरार कर ले, तो क्या अल्लाह को नहीं पता कि तुम सब कुछ जानते हो, हक क्या है हक नहीं है तुम्हें यह पता है? अफततमऊना, तो अल्लाह ने क्या फरमाया, वो अहले ईमान से खिताब कि अवला यालमूना, क्या वो नहीं जानते, अन अल्लाह यालमू, ये कि अल्लाह जानता है, मा युसिरूना, जो वो छुपाते हैं, सिर उनका मतलब होता है ना राज, छुपाना, जो वो छुपाते हैं, वमा युअलिनून, और जो वो ऐलान करते हैं, तो क्या उन्हें नहीं पता कि जो वो छुपाते हैं या ऐलान करते हैं, अल्लाह को तो सब कुछ पता है, क्या उन्हें ये बात नहीं पता? वमिनहुम उम्मीयूना, और उनमें से बास अनपढ़ हैं, उम्मी हैं, ला यालमून अल किताब, नहीं वो इल्म रखते किताब का, इल्ला अमानी, या सिवाय ख्वाहिशात के, बस उनके यहां तो किताब ख्वाहिशात का नाम है, मतलब किताब पर अमल जो करते हैं ना, अपनी ख्वाहिशात के मुताबिक किताब पर अमल करते हैं। वह इन हम, और नहीं है वो, इल्ला यज़ुन्नून, मगर गुमान करते हैं, बस उनका इल्म तो ख्वाहिशात और गुमानों पर मबनी है। तो याद रखिएगा, हमारा इल्म यकीन पर मबनी होना चाहिए। अहले किताब जो थे ना, वो अपनी किताब के बारे में अपनी ख्वाहिशात में मुबतला हो गए, ख्वाहिशात के मुताबिक अमल करते या अपने गुमानों के पीछे चलते। उम्मते मुहम्मदिया, हमारा इल्म ईमान, ईमान का एक मतलब ही यकीन है, अगर ईमान में यकीन नहीं तो कुछ भी नहीं, वो तो ईमान ही नहीं। तो अल्लाह ने फरमाया फवैलुल लिल्लदीना, हलाकत है उन लोगों के लिए जिन्होंने, या जो यक्तुबून अल किताबा, लिखते हैं किताब को, बेईदीम, अपने हाथों से, सुम्मा यकूलुना, फिर कहते हैं हादा मिन इंदिल्लाह, ये अल्लाह की तरफ से है, क्यों ऐसा करते हैं, लियश्तरू बिही समरन कलीला, ताकि थोड़े दाम इससे खरीद सके, मतलब थोड़ा सा दुनियावी फायदा इससे हासिल कर सके। अल्लाह ने फरमाया फवैलुल लहुम, हलाकत है उनके लिए, मिम्मा कतबत अयदीहिम, उससे जो उनके हाथों ने लिखा, वैलुल लहुम, और हलाकत है उनके लिए, मिम्मा यक्सिबून, उससे जो वो कमाते हैं, उससे जो वो कमाते हैं, और उससे जो उनके हाथों ने लिखा, उनके लिए हलाकत है। कितनी बुरी कमाइयां और कितनी बुरी लिखाइयां उनकी, जो वो लिखते हैं बुरी बातें। अब यहां पर यहूदो नसारा का एक फासिद अकीदा,
बयान किए जाने वाले हैं, और वो ये है कि यहूद और नसारा ये समझते थे कि हम अल्लाह के चहीते हैं, हमें तो चंद ही आग छुएगी। कहते वो जो 40 दिन हमने बछड़े की इबादत की थी ना, तो बस 40 दिन तक हमें आग छुएगी, और बास कहते हैं हमें सिर्फ 7 दिन तक आग छुएगी, बस 7 दिन जहन्नम में रहेंगे और बस। वकालू, और उन्होंने कहा, लन तमस्सना नारु, हरगिज नहीं मस करेगी हमें आग छुएगी, इल्ला मगर अय्याम मादूदा, गिनती के चंद दिन। कहते थे बस गिनती के चंद दिन हमें आग छुएगी। कुल, कह दीजिए, अत्तखज्तुम इंदल्लाहि अहदा, क्या तुमने अल्लाह से कोई अहद लिया है, ये कोई अल्लाह से तुम्हारा अहदो पैमा हुआ है कि चंद दिन आग छुएगी? अगर तो ऐसी बात है तो फिर फले युखलिफ अल्लाहु, अल्लाह हरगिज खिलाफ नहीं करेगा अहदहु, अपने अहद के, अल्लाह अपने इस वादे के खिलाफ नहीं करेगा। अम तकूलूना अलल्लाह, या तुम अल्लाह के बारे में वो कहते हो, मा ला तअलमून, जो तुम इल्म नहीं रखते। दूसरी वजह ये हो सकती है कि तुम वो बातें करते हो जिसका तुम्हें भी नहीं पता, और असल बात यही थी कि अल्लाह के बारे में वो कहते थे जिसका उन्हें भी नहीं पता। बला, क्यों नहीं, अल्लाह ने फरमाया क्यों नहीं, मन का सब सय्यअतन, जिसने बुराई को कमाया, वह अहात बिही खतीअतुहु, और घेर लिया उसको उसकी खताओं ने, फउलाइका, तो यही वो लोग हैं, अस्हाबुन नार, आग वाले, यही वो लोग हैं जो आग वाले हैं, हम वो फीहा, इस आग में, खालिदून, हमेशा रहेंगे, वो इस आग में हमेशा रहेंगे। वल्लदीना आमनू, और वो लोग जो ईमान लाए, वामिलुस्सालिहात, और उन्होंने नेक अमाल किए, उलाइका अस्हाबुल जन्ना, तो ये वो लोग हैं जो जन्नत वाले हैं, हुम फिया खालिदून, वो जन्नत के अंदर हमेशा रहेंगे। तो अब अल्लाह रब्बुल इज्जत ने ना बनी इसराइल से एक अहद लिया था, और इसके अंदर अल्लाह ने मुख्तलिफ अमाल को गिनाया, 9 के करीब अमाल जो अल्लाह ने बनी इसराइल से अहद में लिए थे। क्या अहद लिया था जी अल्लाह ने, वईद अखदना मीसाक बनी इसराइल, और जब मैंने बनी इसराइल से पुख्ता अहद लिया, मीसाक कहते हैं पुख्ता अहद, क्या ऐता, ला ताबुदूना इल्लल्लाह, अल्लाह के अलावा किसी की इबादत नहीं करोगे। नंबर 2, वबिल वालिदैन इहसाना, वालिदैन के साथ अच्छा सलूक करोगे। नंबर 3, वदिल कुर्बा, करीबी रिश्तेदारों के साथ भी एहसान करोगे, अच्छा सलूक। वल यतामा, यतीमों के साथ। वल मसाकीन, और मसाकीन के साथ। वकूलु लिन्नास हुस्ना, लोगों से अच्छी बात कहोगे। वह अकीम उसलाता, और नमाज को कायम करो। वह आत उस जकाता, और जकात दो। तुम फिर गए, इल्ला कलीलम मिनकुम, मगर तुम में से जो थोड़े थे वो साबित कदम रहे, और अक्सरियत जो थी ना तुम्हारी वो तुम फिर गए। वह अंतुम मुअरिदून, और तुम इराज करने वाले थे, इराज करते हुए तुम अल्लाह के दीन को छोड़कर उससे फिर गए। बोले राज करते हुए तुम अल्लाह के दीन को छोड़कर उससे फिर गए। अल्लाह, तो अल्लाह ने क्या फरमाया जी, एराज करते हुए थोड़े लोग दीन पर साबित कदम रहे और तुम अक्सर फिर गए। तो याद रखिएगा, हर जमाने में अहले हक, जो सही रास्ते पर कायम लोग होते हैं, वो थोड़े होते हैं, और जो गुमराह लोग होते हैं बहुत ज्यादा होते हैं। कभी कोई इंसान आकर आपको ये ना कहे कि जी देखिए ये जो नसारा है इनकी तादाद दुनिया में सबसे ज्यादा है, तो वो हक पर हुए। या फिर कोई इंसान जो किसी बिदअत को रवाज देने वाले हैं, किसी शिर को रवाज देने वाले हैं, तो आकर कोई कहे जी उसके तो फॉलोअर्स मिलियंस के अंदर है, वो कैसे गलत हो सकते हैं। तो अक्सरियत लोगों का ज्यादा होना ये कोई हक का मेयार तो नहीं है। बनी इसराइल के बारे में अल्लाह ने फरमाया कि बहुत थोड़े, इल्ला कलील मिनकुम, थोड़े से लोग थे तुम में से जो हक पर कायम थे, बाकी सब तुम फिर गए। चलिए जी, एक और अल्लाह ने उनसे अहद लिया था, और वो क्या था, वईदा खदना मीसाकुम, और जब हमने लिया तुमसे पुख्ता वादा, क्या था जी, ला तस्फिकूना दिमाअकुम, तुम अपने खूनों को नहीं बहाओगे, वला तुखरिजूना अनफुसकुम मिन दियारिकुम, तुम अपने आप को घरों से नहीं निकालोगे,
कोई बंदा अपने आप को घरों से नहीं निकालता, मतलब ये कि एक दूसरे को उनके घरों से बेदखल नहीं करोगे। बनी इसराइल में से जो जालिम होता वो मजलूम को उनके घरों से निकाल दिया करता था जुल्म करते हुए। तो तुम एक दूसरे को अपने घरों से नहीं निकालोगे। थुम्मा अकरर, तुम फिर तुमने इकरार किया, वह अंतुम तशहदून, और तुम गवाह हो, तुम इस चीज पर गवाह हो कि तुमने इकरार किया हम ये नहीं करेंगे। थुम्मा अंतुम हाउलाई, फिर तुम वो लोग हो कि तक्तुलून अनफुसकुम, कत्ल करते हो अपने आप को। अपने आप को कत्ल मतलब ये कि एक दूसरे को आपस में कत्ल करने लगे। वतुख्रिजून फरीकम मिनकुम, और तुम अपने आप में से ग्रोह को निकालने लगे, मिन दियारिम उनके घरों से। तज़ाहरून अलैहि बिल इस्मि वल उदवान, तुम दुश्मनी और गुनाह करते हुए उस पर गालिब आने लगे। वइन यातुकुम उसारा तुफादूहुम, और अगर वो आते तुम्हारे पास कैदी होकर, असीर उनकी जमा है, उर्दू में भी आप कैदी के लिए असीर का लफ्ज इस्तेमाल करते हैं, असीर उनकी जमा उसारा, और अगर वो आए तुम्हारे पास कैदी होकर, तुफादूहुम, तो तुम उन्हें फिदिया देकर छुड़ाने लगे। वहुवा मुहर्रमुन अलैकुम इखराजुहुम, हालांकि उनका निकालना ही तुम पर हराम था। मतलब ये क्या बात हुई, असल में होता इस तरह था ना कि पहले यहूद के मुख्तलिफ कबाइल आपस में लड़ते, फिर जब कैदी होकर आते, या ये यहूद जिनको आपस में लड़ाया करते जब वो कैदी होकर आते, तो बड़ा अपने आप को नेक और पारसा करने के लिए फिदिया देकर उन कैदियों को छुड़ा लिया करते। तो अल्लाह फरमा रहे हैं कि जिनको तुम फिदिया देकर छुड़ाते हो उनको उनके घरों से निकालना, एक दूसरे के साथ लड़वाना, ये चीज हराम थी, वो तुमने छोड़ा नहीं, तो बाद में फिदिया देकर छुड़वाना तुम नेकी समझने लगे। आफतुमीनून बिबादिल किताब, तुम बाज किताब पर ईमान रखते हो, व तकफुरूना बिबाज, और बाज का इनकार करते हो। ये कैसा ईमान है, जो दिल किया उस पर ईमान और जो दिल किया उसका इनकार। फमा जजा उमैया फअलु ज़ालिका मिनकुम, क्या है बदला उसका जो तुम में से ऐसा करेगा, इल्ला खिज़्युन, मगर रुसवाई, कैफिल हयाती दुनिया, दुनिया की जिंदगी में, दुनिया की जिंदगी में रुसवाई, व यौमल क़ियामती, और क़ियामत के दिन, युरद्दून इला अशद्दिल अज़ाब, उन्हें लुटाया जाएगा शदीद अजाब की तरफ। क़ियामत के दिन शदीद अजाब और दुनिया के अंदर रुसवाई अगर ऐसा करोगे। तो ये हमारे लिए भी है कि अगर हम बाज कुरान पर, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस में से बाज दीन पर अमल करेंगे अपनी मर्जी के मुताबिक, बाज जो मर्जी के मुताबिक नहीं है उसको छोड़ देंगे, तो दुनिया में रुसवाई और क़ियामत के दिन शदीद अजाब। वमल्लाहु बिगाफिलिन अम्मा तअमलून, और अल्लाह उससे गाफिल नहीं है जो तुम अमल करते हो। उलाइकल्लज़ीन अश्तरवुल हयातद दुनिया, यही वो लोग हैं जिन्होंने खरीद लिया दुनिया की जिंदगी को, बिल आखिर आखिरत के बदले में, इन्होंने आखिरत की बदले में दुनिया की जिंदगी को खरीद, दुनिया को ही सब कुछ समझा। तो सजा क्या है जी, फला युखफ्फफु अन्हुमुल अज़ाबु, उनसे अजाब को कम नहीं किया जाएगा, वला हुम युनसरून, और उनकी मदद भी नहीं की जाएगी। कयामत के दिन ना तो उनसे अजाब कम किया जाएगा ना उनकी मदद की जाएगी। वलकद आतैना मूसल किताबा, और अलबत्ता तहकीक हमने मूसा अलैहिस्सलाम को किताब दी, वकफ्फैना मिन बादिही बिर्रुसुल, और उनके बाद हमने कई रसूल भेजे। कफ्फैना होता है पी दर पे भेजना, उनके दरमियान कई, उनके बाद कई रसूलों को भेजा। वआतैना ईसा इब्न मरियम अल-बय्यिनात, और ईसा बिन मरियम अलैहिस्सलाम को हमने कई निशानियां दी। बय्यिनात कहते हैं वाज़ेह निशानियों को, जिनका कोई इनकार न कर सके सिवाय उसके जो हट धर्मी पर उतर आए। वअय्यदनाहू, और हमने उनकी ताईद की भी रूहिल कुदुस, रूहुल कुदुस के साथ। अफकुल्लमा, क्या पास जब कभी जाअकुम, आए तुम्हारे पास रसूल, उन रसूल, क्या जब कभी रसूल तुम्हारे पास लाए, बीमा लाता हुआ अनफुसुकुम, वो चीज जो तुम्हारी नफ्सों के मुताबिक नहीं थी, इस तकबर तुम, तुमने तकबर किया, मतलब जब रसूल ऐसी तालीमात लेकर आए ना जो तुम्हारी ख्वाहिशात के मुताबिक नहीं थी, तो तुम तकबर करने लगे। यहां तकबर मतलब इनकार करना, तुम तकबर करते हुए उसको जुटलाने लगे। तो जो चीज तुम्हारी ख्वाहिश के मुताबिक नहीं है तुम उसको इनकार करने लगे। फरीकन कज़्ज़बतुम, एक गुरोह को तुमने जुटला दिया,
फरीक से मुराद यहां रसूलों का एक गिरोह है, बाज रसूलों को तुमने जुटला दिया, वह फरीक अंतकतुलून, और रसूलों को एक गिरोह को तुम कत्ल करने लगे। वकालू, और उन्होंने कहा, कुलूबुना गुल्फ, हमारे दिलों पर पर्दा आ चुका है। कहने लगे कि जी असल में हम ईमान इसलिए नहीं ला रहे ना कि हमारे दिलों पर पर्दा आ चुका है। अल्लाह ने फरमाया नहीं नहीं नहीं, पर्दा नहीं आया। फिर हकीकत क्या है, बल लअनहुमुल्लाहु बिकुफ्रिहिम, बल्कि अल्लाह ने उन पर लानत किया उनके कुफर के सबब। फकलीलम मा युमिनून, तो बहुत थोड़ा है जो वो ईमान रखते हैं, बहुत थोड़ा है जो वो ईमान रखते हैं। हमारे टाइम में बहुत कम टाइम बाकी है, तो इंशाल्लाह हम कोशिश करते हैं कि आज हम पहले पारे के मजीद दो या तीन सफात को पढ़कर 15 सफात मुकम्मल कर दें। बाकी के जो सफात होंगे वो इंशाल्लाह फिर हम अगले पारे के साथ उसको आहिस्ता आहिस्ता कवर करते रहेंगे। तो जैसे कि आपके इल्म है कि सेशन के शुरू में एक टेक्निकल प्रॉब्लम की वजह से हमारा सेशन तकरीबन 20 मिनट लेट शुरू हुआ, तो बस ये वही वक्त है। और दूसरा, दो सूरतों का तारुफ और ये सारी चीज़ें थी। अदरवाइज आने वाले दिनों में इंशाल्लाह हमारा एक पारा बड़ी आसानी के साथ हमारे मुकर्रर वक्त जो कि 2.5 घंटे है उसके अंदर इंशाल्लाह मुकम्मल हो जाए करेगा। तो आप सबकी इजाज़त हो तो इंशाल्लाह हम, क्योंकि आपका टाइम हो चुका है, मज़ीद 10 से 15 मिनट के अंदर हम इंशाल्लाह 2-3 सफ़ात को मुकम्मल करते हैं, और बाकी के जो सफ़ात होंगे वो फिर इंशाल्लाह हम दूसरे पारे के साथ पढ़ेंगे। चलिए जी, बारकल्लाहु फीकुम। अल्लाह ने फरमाया, वलम्मा जाअहुम, वलम्मा और जब, जाअहुम आई उनके पास, किताबुन मिन इंदिल्लाह, एक किताब अल्लाह की तरफ से, मुसद्दिकुन लिमा माअहुम, मुसद्दिकुन तस्दीक करने वाली है उसकी जो उनके पास है। मतलब ये यहूद नसारा बनी इसराइल, इनके पास अल्लाह की तरफ से किताब यानी कुरान मजीद आई, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पर जिसको उतारा गया, और ये किताब कोई उनकी किताबों का रद्द नहीं करती, उसकी तस्दीक करती है। वकानु, और वो थे, मिन कबलो, इससे पहले, यहूदों ने सारा इससे पहले थे, यस्तफ्तिहून अलल्लदीना कफरू, फतह तलब करते थे उन लोगों पर जिन्होंने कुफर किया। ये ओस और खजरज के लोग हैं, वही जो मैंने बताया कि ये जो यहूद के 3 कबाइल थे ना, बनु कैनुका, बनु नदीर, बनु कुरैदा, यहूद के ये 3 कबाइल ओस और खजरत को ये कहा करते कि जब आखिरी नबी आएगा ना तो हम उसके साथ मिलकर तुम पर फतह पा जाएंगे, तुम्हारे साथ हम जंग करेंगे और तुमसे जीत जाएंगे। तो ये मतलब है, वकानु मिन कबलु, और वो थे इससे पहले, यस्तफ्तिहून अलल्लदीना कफरू, काफिरों पर फतह तलब किया करते कि जी हम इनसे जीत जाएंगे। फलम्मा जाअहुम, बस जब आया उनके पास, मा आराफू, जिसको उन्होंने पहचाना, कफरु बिही, तो उन्होंने उसका इनकार कर दिया। तो अल्लाह ने फरमाया, फलानतुल्लाहि अलल काफिरीन, तो अल्लाह की लानत हो काफिरों पर, अल्लाह की लानत हो जी काफिरों पर। क्यों, बिसा मश्तरौ बिही अनफुसहुम, कितना ही बुरा है। कई मरतबा कुरान मजीद में बिसा का लफ्ज आएगा, ये किस मानों में इस्तेमाल होता है, कितना ही बुरा है, बिसा कितना ही बुरा है। अच्छा जी, क्या चीज बुरी है, मश्तरौ बिही अनफुसहुम, जिसका उन्होंने सौदा किया अपनी जानों का, मतलब जिस चीज से उन्होंने अपनी जानों को सौदा किया, कितना बुरा है। और वो क्या है, अन यकफुरू, के वो कुफर कर दें, बिमा अंज़लल्लाहु, जो अल्लाह ने नाजिल किया, बगियन, सरकशी करते हुए, अन युनज़िलल्लाहु मिन फ़ज़लिही, कि अल्लाह नाजिल करते हैं अपने फजल में से, आला में यशा, जिस पर चाहते हैं मीन इबादी, अपने बंदों में से। हुआ क्या था, देखिए, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए बनी इस्माइल में से, हजरत इब्राहिम के 2 बेटे हजरत इस्माइल की औलाद में से आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आए आए, और बाकी जो अंबिया रसूल थे बनी इसराइल के, वो सारे के सारे आए हजरत इसहाक की औलाद में से, हजरत याकूब की औलाद में से। तो बनी इसराइल को यह हसद था कि ये जो आखिरी नबी और रसूल है, ये बहुत बड़ा एक शरफ था, ये हम बनी इसराइल को क्यों नहीं दिया गया, ये बनी इस्माइल को क्यों दिया गया, जो मक्का के अंदर कुरैश के लोग आबाद थे। ये मतलब है कि बगियन, सरकशी करते हुए, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत अपने फजल को अपने बंदों में से जिस पर चाहते हैं उतारते हैं, क्या तुम्हें इस चीज से बगावत थी। फबाऊ,
तो वो लौटे, बिगज़बिन अला गज़ब, गज़ब पर गज़ब लेकर लौटे। वलिल काफिरीन अज़ाबुन मुहीन, और काफिरों के लिए रुस्वाकुन अज़ाब है। वइज़ा क़ीला लहुम आमिनू, और जब उनसे कहा जाता है ईमान लाओ, किस पर, बिमा अंज़ला, उस पर जो अल्लाह ने नाजिल किया, कालू, तो कहते हैं नुमिनू, हम ईमान लाए, बिमा उन्ज़िला अलैना, जो हमारी तरफ उतारा गया है, हम तो उस पर ईमान लाते हैं जो हमारी तरफ उतारा गया है। हालांकि उनकी मुराद इससे तो रात होती थी कि हम तो उसी पर ईमान लाते हैं जो हमारी तरफ उतारा गया है। वह यकफुरूना, और वो कुफर कर देते हैं, इनकार कर देते हैं, बिमा वराउ, जो कोई उसके बाद थी, जो चीज उसके अलावा थी ना, उसका इनकार कर देते हैं। वह अल हक, और अगरचे वो हक था, मुसद्दिकन लिमा माअहुम, तस्दीक करने वाला उसकी जो उनके पास है। कुल कह दीजिए, फलिमा तक्तुलून अंबिया अल्लाह, क्यों फिर तुम कत्ल करते हो अल्लाह के अंबिया को, मिन कब्लु, इससे पहले। अगर बात ऐसी थी कि तुम अब कहते थे ना हम अपनी किताब पर ईमान रखते हैं जी तौरात पर, तो अल्लाह ने फरमाया अगर ऐसी बात थी तुम तौरात पर ईमान रखते थे तो फिर अल्लाह के अंबिया क्यों क्यों कत्ल करते रहे, इन कुन तुम मोमिनीन, अगर तुम ईमान रखते थे, क्या तुम्हारी तौरात में ये लिखा हुआ था कि अंबिया को कत्ल करो। अल्लाह फरमाया वलकद जाअकुम मूसा बिल बय्यिनात, और अलबत्ता के तहकीक आए तुम्हारे पास मूसा वाज़े निशानियों को लेकर, सुम तखतुमुल इजला, फिर तुमने पकड़ लिया बछड़े को मिम्बादी, इसके बाद, मतलब अगर किताब पर ईमान रखते हो, कुरान पर ईमान नहीं ला रहे कि जी हम अपनी तौरात पर ईमान रखते हैं, तो अगर अपनी तौरात पर ईमान रखते हैं तो एक तरफ अंबिया को कत्ल करते रहे, दूसरे तरफ बछड़े की इबादत करते रहे, ये है तुम्हारा ईमान तौरात पर। वह अन तुम ज़ालिमून, और तुम ज़ालिम थे। किस कदर मजबूत किस्म की तंबीहात है बनी इसराइल को, अल्लाह हू अकबर। देखिए उलमाए किराम ने कहा कि ये हो ही नहीं सकता कि बनी इसराइल में से कोई, यहूद और नसारा में से कोई, इंसाफ की नियत से कुरान मजीद का मुताला करे और वो इस्लाम कबूल ना करे। अल्लाह हू अकबर। फरमाया वाइदा खदना मीसाकुम, और जब हमने तुमसे पुख्ता अहद लिया, वा रफअना फौकुकुम तूरा, और हमने तुम्हारे ऊपर तूर को बुलंद किया, खुदू मा आतैनाकुम बिकुव्वा, जो हमने तुम्हें दिए उसको मजबूती से थाम लो, वस्मऊ, और सुनो, बात को सुनो, कालू, कहने लगे, समिअना व असैना, हमने सुना व असैना, और हमने नाफरमानी की। सहाबा किराम क्या कहते थे जी, समेना व अतअना, यहूदों ने सारा कहते थे समेना व असैना, तो हमें क्या कहना चाहिए, समेना व अतअना, हमने सुना और हमने इताअत की। अल्लाह फरमाए वा उशरिबू फी कुलूबिहिमुल इजला, उनके दिलों में बछड़े की मोहब्बत रचा दी गई। उशरिबू फेल मजूल है, मतलब उनको पिला दी गई, रचा दी गई दिलों में उनके बछड़े की मोहब्बत। ऐसा क्यों हुआ, बासबब है, बिकुफरिम, उनके कुफर के सबब। अल्लाह के साथ कुफर जो किया करते थे ना, तो उनके दिलों में फिर इस बछड़े की मोहब्बत डाल। तो याद रखिएगा, जो भी अल्लाह से फिरता है ना, फिर उसका दिल किसी ऐसी चीज के साथ अटक जाता है जो इंतहाई लायानी होती है। कुल कह दीजिए, बेसमा यअमुरकुम बिही ईमानुकुम, अगर ये तुम्हारा ईमान है तो फिर तुम्हारा ईमान तुम्हें कितनी बुरी चीजों का हुक्म दे रहे हैं। इन कुंतुम मुमिनीन, अगर तुम मोमिन हो, ये अगर तुम्हारा ईमान है तो फिर तो बड़ा बुरा हुक्म दे रहा है तुम्हारा ईमान तुम्हें। कुल कह दीजिए, इन कानत लकुमुद दारुल आखिरतु इंदल्लाह, अगर है तुम्हारे लिए आखिरत का घर, अगर है तुम्हारे लिए आखिरत का घर, इंदल्लाह ही, अल्लाह के यहां, खालिसतन, खालिस, मिन दोनी नाज, लोगों के अलावा। यहूदों ने सारा ये समझते थे ना कि हम अल्लाह के चहीते हैं, आखिरत का घर अल्लाह सिर्फ हमें देगा, जन्नत सिर्फ हमारे लिए है, हम जन्नत में नहीं जाएंगे। तो अल्लाह ने फरमाया अगर आखिरत का घर तुम्हारे लिए है, फतमन्नवुल मौता, तो फिर मौत की तमन्ना करो। इन कुंतुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो, मतलब कोई इंसान दुनिया में ये नहीं कह सकता कि मैं हर हाल में जन्नत में जाऊंगा, या वो हर हाल में जन्नत में जाएगा, या वो हर हाल में जहन्नम में जाएगा, अगरचे कोई काफिर ही क्यों ना हो उसकी जिंदगी में, हम ये नहीं कह सकते। हाँ, जिसकी कुफर पर मौत हुई, तो हम ये कह सकते हैं कि हर वो इंसान जिसकी कुफर में मौत हुई वो आग में जाएगा, जहन्नम में जाएगा। लेकिन मुशरिकीन,
यहूदा नसारा अपने लिए कहते कि जन्नत हमारे लिए है, हम तो जहन्नम में नहीं जाएंगे। तो अल्लाह ने फरमाया फिर मौत की तमन्ना करो इन कुन तुम सादिकीन, अगर तुम सच्चे हो, मतलब फिर इस दुनिया में क्या कर रहे हो, फिर जाओ जन्नत में जो तुम्हारे लिए है, मौत की तमन्ना करो, मर जाओ तुम। अल्लाह ने फरमाया वलन यतमन्नौहु अबदन, हरगिज तमन्ना नहीं करेंगे कभी भी। क्यों? बासबब के माने में बिमा कद्दमत अयदीहिम, बासबब उसके जो उनके हाथों ने आगे भेजा, मतलब ये जो उनके हाथों की कमाइयां है ना, उन्हें अपने करतूत अच्छी तरह से पता है, कभी भी वो मौत की तमन्ना नहीं करेंगे। वल्लाहु अलीमुन बिज़्ज़ालिमीन, अल्लाह जालिमों को जानता है। वलतजिदन्नहुम, वो का मतलब और, ला का मतलब अलबत्ता, तजिदन्ना आप जरूर पाएंगे, हम उन्हें और अलबत्ता आप जरूर उन्हें पाएंगे, अहरसन्नासी अला हयातिन, जिंदगी पर सबसे ज्यादा हरीस, वमिन अल्लदीना अशरकू, और उन लोगों से भी ज्यादा जिन्होंने शिर्क किया, मतलब मुशरिकीन से भी ज्यादा। ये जो बनी इसराइल है ना, यहूदा नसारा, ये दुनिया के हरीस हैं, ये कैसे मौत की तमन्ना कर सकते हैं। यवद्दु अहदुहुम, उनमें से कोई एक चाहता है, लो युअम्मर अल्फ सना, कि उसे हजार साल की उम्र मिल जाए, लो युअम्मरु अल्फ सना, कि उसे हजार साल की, उनकी तो ये तमन्ना है कि उसकी उम्र हजार साल हो जाए, वो कैसे मौत की तमन्ना करेंगे। अल्लाह के अल्लाह ने फरमाया हजार साल भी हो गई ना, वमा हुआ भी मुज़ह्ज़िहिहि मिनल अज़ाब, अज़ाब से फिर भी ये बचाने वाली नहीं है, हजार साल भी उम्र हो गई तो फिर भी अज़ाब से वो नहीं बच सकेंगे। अय्यु अम्र, ये कि उसको उम्र दी जाए। वल्लाहु बसीरुन बिमा यअमलून, और जो वो अमल करते हैं अल्लाह उसको देखने वाला है। अब हुआ इस तरह, बनी इसराइल जब जब उन्हें यह पता चलता है ना मुसलमानों से कि जिब्रील अमीन कोई वही लेकर आए हैं, अल्लाह का पैगाम लेकर आए हैं, तो ये कहते हैं अच्छा ये जो जिब्रील है ना, ये असल में हमारा दुश्मन है। ये इससे पहले हजरत ईसा के पास भी वही लेकर आया, हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास भी वही लेकर आया, तो ये बड़ा हमारा दुश्मन फरिश्ता है, नऊज़ बिल्लाह मिन ज़ालिक। अल्लाह ने फरमाया कुल, कह दीजिए, मन काना अदुवल लि जिब्रील, जो जिब्रील का दुश्मन होगा ना, जो जिब्रील को अपना दुश्मन समझेगा या जो जिब्रील का दुश्मन होगा, फा इन्नहू, तो बेशक उसने, मतलब जिब्रील ने, नज़्ज़लहू, उतारा है इसको, अला क़ल्बिका, ए मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आपके दिल पर, बिइज़्निल्लाह, अल्लाह के हुक्म से। कोई जिब्रील अमीन अपनी तरफ से तो नहीं लेकर आए, अल्लाह के हुक्म से लेकर आए हैं आपके पास। तो मतलब ये दुश्मनी किससे हो जाएगी? ये दुश्मनी तो अल्लाह से हुई, और ये किताब की तीसरी मर्तबा सिफ्त आई है, मुसद्दिकल लिमा बैना यदैही, ये किताब तस्दीक करने वाली है उसकी जो इससे पहले था। वह हुदन, और हिदायत है, वह बुशरा, और खुशखबरी है, लिल मोमिनीन, ईमान वालों के लिए। फिर फरमाया मन काना अदुव लिल्लाही, जो अल्लाह का दुश्मन होगा, वह मलाइकतिही, और उसके फरिश्तों का, वह रसूलिही, और उसके रसूलों का, वह जिब्रील, और जिब्रील का, वह मीकाल, और मीकाल का, فَإِنَّ اللَّهَ عَدُوٌّ لِّلْكَافِرِينَ, तो असल यह है कि अल्लाह रब्बुल इज्जत काफिरों का दुश्मन है। बोले असल यह है कि अल्लाह काफिरों का दुश्मन है। وَلَقَدْ أَنزَلْنَا إِلَيْكَ آيَاتٍ بَيِّنَاتٍ, और अलबत्ता तहकीक हमने उतारी आपकी तरफ वाज़ह निशानियां, वमा यकफुरु बिहा, और नहीं इनकार करते इन निशानियों का, इल्ला الفاسقون, मगर फासिक, सिर्फ फासिक लोग ही इन निशानियों का इनकार करते हैं। अवकुल्लमा आहदु आहदन, क्या जब कभी उन्होंने कोई अहद किया तो क्या हुआ, नबदहु फरीकु मिनहुम, एक ग्रोह ने उनमें से उसको पसे पुश डाल दिया, उस अहद को तोड़ डाला। अल्लाह ने फरमाया बल अक्सरहुम ला यालम ला युमिनून, उनके अक्सर ईमान नहीं रखते। बोले उनके अक्सर ईमान नहीं रखते, कोई ना कोई बनी इसराइल का ग्रोह उठता और अल्लाह के साथ इस किए हुए अहद को तोड़ने लगता। अल्लाह ने फरमाया वलम्मा जाअहुम रसूलुन मिन इंदिल्लाही, और जब आए उनके पास रसूल अल्लाह की तरफ से, मुसद्दिकुल लिमा मअहुम, जो कि तस्दीक करने वाले थे उसकी जो उनके पास है, तो क्या हुआ, क्या अहले किताब उन पर ईमान ले आए? नहीं, नबद फरीकुम मिन अल्लदीना उतुल किताबा, नबदा फेंक दिया फरीकों ने, गुरो ने, मिनल लदीना उतुल किताब, मिनल लदीना, उन लोगों में से जिनको
ऊ तू जो दिए गए थे अल किताबा किताब, क्या क्या फेंका उन्होंने किताब अल्लाह ही अल्लाह की किताब को, वरा अदूरिहिम अपनी पीठों के पीछे। क्या मतलब? मतलब अल्लाह की किताब के अवामिर को अहकाम को पसे पुश डाल दिया। कअन्नहुम ला यालमून, गोया कि वो इल्म ही नहीं रखते। अल्लाह के अहकाम को पसे पुश डाल दिया गोया कि वो इल्म ही नहीं रखते। चलिए जी, बारकल्लाहु फीकुम। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमने 100 आयात बल्कि 101 आयात को मुकम्मल किया, 14 सफात को मुकम्मल किया। तो अल्हम्दुलिल्लाह हमारा जो 2.5 घंटे का सेशन था वो भी हो चुका है। तो बाकी के जो 6 सफात हैं वो इंशाल्लाह फिर कल के और परसों के आने वाले पारों के साथ हम उनको अल्लाह की तौफीक से मुकम्मल करते रहेंगे, क्योंकि अगली आयात के अंदर आयत नंबर 102 के अंदर एक मौजू शुरू हो रहा है जिसको हम कल शुरू करेंगे और कल ही अल्लाह की तौफीक से मुकम्मल करेंगे। तो अकूल कौली हादा, अस्तग़फिरुल्लाह ली व लकुम व लिसाइरिल मुस्लिमीन मिन कुल्ली ज़म्बिन, व सल्लल्लाहु तआला अला नबीना मुहम्मदिन व अला आलिही व सहबिही अजमईन।